पूरा शहर, बस 1 मिनट लगेगा। ठीक है, या जानिए, यू कैन स्टार्ट। Hello everyone, I Janya Sharma welcome you all in today's session of webinar. The topic for today's talk will be winning the mind battle to create a successful career and life post crisis. We all have seen that many people have lost their job due to this pandemic and many families have suffered through economic crisis. Many professions were in great danger, whereas many made a huge profit. As we all know, aviation industry is well known for a bright future, but there were no takeoffs for almost 2 months. Even tourism industry is in danger for almost an year. Whereas on the other hand, question which comes in our mind is, how can we have a stable and calm state of mind in such a situation? So to answer this question, In last 16 years of his professional existence, he has been able to influence the lives of more than 1,60,000 individuals in 6 countries, contributing to more than 100 unique businesses and over 500 individual success stories. As an entrepreneur, he is the co-founder and director of 2 organizations, an advisory board member to currently 10 organizations, and an ambassador to a progressive non-for-profit organization working for growth of the entrepreneur in India. He is amongst the elite group of directive communication psychology practitioners across the globe for 10 years. Personally coached by the leadership guru of Arthur F. Carmezzi, he is also the first certified coach and trainer in India by the world legend Brian Tracy, and recently credited with the tag of a TEDx speaker. Wow, thank you so much Jaya for your introduction. Thank you so much. I hope I'm audible, clear? Yes, Anshul. Okay, thank you. First of all, I really want to express my gratitude to Dr. Abhinav Juneja, Dr. Vishal Jain, and the complete faculty members and my gurus of BMIT. I'm really proud to come back to the institution where I have laid my foundation and I have grown and become who I am today. So
a lot of credit goes to my teachers. And I'm today feeling a little nervous, even after giving thousands of presentations across the globe, because I am right now in front of my gurus who have actually laid the foundation. I was not the studio student, so they took a little more effort on me. But yes, thank you so much. All your effort worked, and I am today I am because of all that great work. So now I would like to say good morning to the future of the country. Yes, I'm talking to all the youths right now who is watching this presentation, this webinar live. If you pay attention for next 1.5 hours, I promise you, I will give you value of each and every minute you spend with me. Today, I'm going to share with you what all I have learned in last years of working, experiencing, learning from some of the best people across. And the best part about is what I'm going to share with you today is based on certain elements are based on my research and a research on human excellence and why. And the topic was very fascinating and given to me by one of my guru, Brian Tracy, who is one of the top 10 legends in the world. And he said, and his whole life was based on one research called Why Are Some People More Successful Than Others? So today, it's a great privilege. It's a great honor. And I would love all of you to participate thoroughly, to participate 100%, ask as many questions as possible and utilize this time and opportunity, which together we have got courtesy Bhagwan Mahavir Institute of Engineering and Technology. Thank you so much for everything. I would like to share my presentation and would like to go ahead with an official. Okay. So to all the viewers who are watching, in case anyone, if you are having any questions in mind, so don't keep your questions with them, with yourself. Write it on the chat box so that we can interact and I can answer as many questions as possible today. So are you all excited? Wow, I'm getting some wonderful and positive response on my Zoom. This session is done through Zoom and is being telecasted live on Facebook. So there are a lot of people who are joined on Zoom and I am getting wonderful responses. So people who are watching on Facebook, do write in the chat box. Yes, my name is Dr. Anshul Dhingra. I am a doctorate in management, as told in my introduction. Recently and in last few years, one of the title I got from my industry is Man on a Mission. So I've been able to lead various missions in successfully. And today what I'm going to share is something not just from the point of a knowledge or education. मैं कोई ज्ञान बांटने नहीं आया हूं और कोई बहुत ज्यादा कुछ ऐसा यूनिक बताने नहीं आया जो शायद आप लोगों को ना पता हो, लेकिन आज मैं आपको वो बताने आया हूं जो मैंने खुद महसूस किया. आज मैं आपको वो एहसास दिलाने आया हूं जो इन पिछले 100 दिनों के अंदर मैंने महसूस किया है और मेरे को उम्मीद है कि आप लोगों ने भी महसूस किया होगा. और आने वाला वक्त हम सब, हमारे लिए अच्छा हो, उसके लिए सबसे बड़ी जो जंग हमें जीतनी है वो है दिमाग की. इकोनॉमी रिवाइव होगी, अपॉर्चुनिटीज आएंगी, क्राइसिस दूर होगा, कोरोना का ट्रीटमेंट आएगा, ये बहुत सारी पॉसिबिलिटीज और अपॉर्चुनिटीज हैं जो आएंगी. नो डाउट अबाउट इट, देयर विल बी अ फ्यूचर, देयर विल बी अ वंडरफुल फ्यूचर एंड देयर इज अ होप फॉर दैट. बट राइट नाउ व्हाट इज मोर इंपॉर्टेंट इज विनिंग अ बैटल गोइंग हियर. अगर ये दिमाग की बैटल हम नहीं जीत पाए तो बहुत बड़ी गड़बड़ हो जाएगी, क्योंकि अपॉर्चुनिटी आने के बाद भी अगर मैं अपॉर्चुनिटी को नहीं ले पाता हूं, अगर पॉसिबिलिटी होने के बावजूद भी मैं पॉसिबिलिटी को एक्सप्लोर नहीं कर पाता हूं, सो ये सबसे बड़ी हार मेरी होगी. सो टुडे दिस होल प्रेजेंटेशन इज रिवॉल्व अराउंड हाउ टू विन द मोस्ट इंपॉर्टेंट बैटल राइट नाउ इज द बैटल ऑफ द माइंड. We don't want suicides in India. We don't want depression in India. We don't want violence in India. What we want in India is a growth, is a progress, is prosperity. And it can only come when you have the right intention, right knowledge, right mindset. With right attitude, you're working every single day. And that's what is there in you, this presentation today. Okay. So let me go ahead and ask you, how are you doing? आज से 100 दिन पहले जब मैं अपने वेबिनार्स के अंदर ये सवाल पूछा करता था तो आई यूज्ड टू गेट सम वंडरफुल रिस्पॉन्स. वी आर ऑसम, वी आर डूइंग ग्रेट, वी आर एंजॉयिंग लाइफ, वी आर डूइंग अ लॉट ऑफ ग्रेट वर्क इन आवर लाइफ, ब्ला ब्ला ब्ला.
But in last 100 days, what I have received, I want to share it with all of you. And take a look at the slide. This is a very, very important slide. People said, I am fine. Pehle bhi log mujhe yehi bolte the ki I am fine. Thank you for asking, Dr. Dhingra. But today, when people in last 100 plus days, when they said fine, what that meant? That meant betrayed, lost, lonely, angry, unloved, abandoned, confused, worthless, defeated, depressed, unhappy, broken, hatred, tapped, devastated. Lekin chehre pe khushi thi. Lekin chehre pe ek banavati muskaan thi. Lekin logo ne bola, I am fine. This is the fine. ये कंडीशन थी मेरी जब मैं ये कंडीशन थी हमारी जो हम बीच में से टूटे हुए थे. There were a lot of things which was going on in our mind. आप लोगों के एग्जाम्स थे, आप लोगों के साथ बहुत कुछ आगे पीछे चल रहा था, बहुत सारी सिचुएशंस थी, अनसर्टेनिटी थी, कंफ्यूजन थी, फियर था, पेन था, ये बहुत कुछ था. और इन सब चीजों के बीच में से जो आगे निकल कर बढ़कर आए, जो आज यहां पर लाइव प्रेजेंटेशन देख रहे हैं, यू आर ऑल चैंपियंस माय डियर फ्रेंड, यू आर ऑल चैंपियन. एंड टुडे आई विल मेक दिस अटेम्प्ट टू टेल यू 100 टाइम्स दैट यू आर अ चैंपियन एंड अ बॉर्न चैंपियन एंड नथिंग कैन स्टॉप यू, ईच वन ऑफ यू, इन बिकमिंग हु यू वॉन्ट टू बी एंड हु यू डिजर्व टू बिकम. ओके, सो लेट मी गो अहेड. And I want to ask certain questions to you. These are called thought to think. Think about all these questions. Give me answer. Why are some people more successful than others? Why are some people more successful than others? Wow. There could be different ambition, different goals, different mindset. Yes. They take actions. Yes. They are consistent performers. Yes. They are learners. Yes. Now, my very, very important question to all of you. What is more important in life for you? Career, money, fame, or life? What is more important? Is it career, money, fame, or life? Okay. Career, money, fame. Okay. Many people are revolving around career, money, and fame. Okay. Great. But I want to tell you, all these definitions are going to change, my dear friends. Very, very important question, which keep confusing all the students, which keep confusing all the parents most of the time. Which is more important, or what is more important? College or degree or just knowledge and skills? Do you want to be tagged as or people like from IITs or IIMs, are only they are called successful in their life, or there are others? Wow. Good. Let me just check. Oh yeah. Knowledge and skills. Wow. Life, career. So I'm getting some great responses. Thank you so much for participation. Thank you. Keep on encouraging yourself like this. Now, my next and very important question. Do you agree that the battle of the mind is stopping you to perform at your best? I know this answer, but still I want to ask you. Do you agree that the battle of the mind is stopping you to perform at your best? Yes. And most of the answers are coming yes. Yes, dear friends. The battle of the mind, which is going inside, which nobody can see, which nobody can feel, only you have to fight every single day. This battle is stopping you to perform at your best. This battle is stopping you to take right decision. This battle is stopping you to perform excellence in your career, in your field, in your subject. This battle is stopping you or stopping you to memorize things in the right way or making a right or correct decisions. So there is this battle which is stopping you, and there is a burning need to understand that battle and fight that battle. So today we are going to do that together. Let's understand
I want to give you a glimpse of what happened in last 100 days. Hua kya pichle 100 dino se 100 dino ke aas paas ho chuke hain usse zyada, but last 100 dino ke andar kya hua, let's have a recap. There were crucial battles of mind and heart. Dil kuch bolta tha, dimag kuch bolta tha. There was a lot of crucial battle going on in the mind and heart. Kyunki uncertainty thi, kyunki future ka nahi pata tha aur mera future daav pe laga hua tha. Mujhe apna career, mujhe apna future dikh nahi pa raha tha, and there was a lot of uncertainty regarding that. There were cloud of suspicious and doubts. Kya hone wala hai? Aur bahut sara self doubt paida ho gaya. Sabse jo एक चीज गलत हुआ वो ये हुआ कि वो सेल्फ डाउट पैदा हो गया, क्या मैं कर पाऊंगा कि नहीं कर पाऊंगा, क्या मुझसे ये हो पाएगा कि नहीं हो पाएगा, क्या मेरा एग्जाम क्लियर हो पाएगा कि नहीं हो पाएगा. ये सारे सेल्फ डाउट खुद से आने शुरू हो गए और ये बहुत बड़ा चैलेंज हुआ जिसने इस माइंड बैटल को और नेगेटिव डायरेक्शन में ले जाने का काम किया. विंड्स ऑफ ग्लूम, कुछ नहीं दिख रहा था, अंधकार था कई चीजों को लेकर. Tornado of depressions and feelings. अब इसी सिलसिले में जब ये सब चीजें हो रही थी तो मेरे इर्द गिर्द के लोग या मेरे दोस्त जिनसे मैं सलाह लेता था या जिनको मैं कॉल करता था, क्या उनको पता था कि क्या होने वाला है? नहीं पता था. सो होता क्या था कि एक चेन रिएक्शन ऑफ नेगेटिव थॉट्स एंड नेगेटिव डिस्कशंस एंड नेगेटिव ब्रेनस्टॉर्मिंग स्टार्टेड हैपनिंग अराउंड आवरसेल्व्स एंड वी स्टार्टेड फीलिंग डिप्रेस्ड मोस्ट ऑफ द टाइम. स्टॉर्म्स ऑफ फियर, कुछ लोग ऐसे निकले जिनके पास ऐसी ऐसी इंफॉर्मेशन आई जिससे ये लगता था कि आने वाला वक्त पता नहीं क्या होगा, पता नहीं क्लासेस जूम पे होंगी, पता नहीं ऐसा होगा, पता नहीं वैसा होगा. इट्स ऑल अबाउट व्हाट इफ. व्हाट इज दैट वन सिंगल टू वर्ड्स व्हिच क्रिएटेड मोस्ट ऑफ द चैलेंजेस इन मोस्ट ऑफ आवर लाइफ इज द क्वेश्चन व्हिच स्टार्ट्स विद व्हाट इफ. अगर ये नहीं हुआ तो, अगर ये नहीं हुआ तो, ये नहीं ने हमारे दिमाग को ऐसा एनकोड कर दिया कि हमने बहुत सारी सिचुएशंस में नहीं और नेगेटिव ढूंढना शुरू कर दिया. देयर वर साइक्लोन्स ऑफ डिसकंटेंटमेंट बिकॉज वी वर नॉट हैप्पी विद व्हाट वी आर डूइंग, बिकॉज वी वर नॉट सर्टेन अबाउट व्हाट इज गोइंग टू बी द फ्यूचर, एंड दैट्स द रीजन इट क्रिएटेड अ साइक्लोन ऑफ डिसकंटेंटमेंट. वी वर नॉट कंटेंटेड विद व्हाट वी आर डूइंग. देयर वाज अ सुनामी ऑफ एंग्जायटी. People were giving us small bits and bits of information, which was taking us into a zone of anxiety, and we were feeling anxious about most of the situations and were not able to handle them well. Ab isse hua kya? मैंने झगड़े किए, मैंने इरिटेटेड रहना शुरू किया, मैंने घर वालों से सही तरीके से बात नहीं करी, मैंने सही तरीके से discussions में participate नहीं किया. Typhoon of anger and annoyance. कितने लोगों ने 100 दिन के अंदर देखा है उनके अंदर गुस्सा बढ़ता हुआ, उनके अंदर एक annoyance को बढ़ता हुआ देखा है. ये सब हुआ पिछले 100 दिनों के अंदर. जो आपने न्यूज में देखा उसके अलावा ये इंटरनल बैटल्स थी, जो दिमाग के अंदर, जो दिल के अंदर, जो एक इंटरनल बैटल से हम जूझ रहे थे या जंग लड़ रहे थे, ये वो सारी बैटल्स थी जिनके बारे में शायद ज्यादा कभी बात ही नहीं की गई, जिनके बारे में शायद कभी किसी ने बहुत डीपली जाके सोचा ही नहीं. इसीलिए आज जरूरत है इस टॉपिक पे बात करने की, क्योंकि अगर हम अपने अंदर की बैटल को नहीं जीत पाएंगे तो बाहर जितनी मर्जी आसान या बड़ी बैटल हो हम उसके लिए कभी प्रिपेयर नहीं हो पाएंगे. वी नीड टू विन द बैटल विदिन इफ यू वॉन्ट टू विन द वॉर आउटसाइड, दैट्स फॉर श्योर. नाउ व्हाई विनिंग इज सो इंपॉर्टेंट टुडे. ये जरूरत तो हमेशा से थी अपने दिमाग की बैटल को जीतना, बट आज के कॉन्टेक्स्ट में क्यों जरूरी है, क्योंकि 23 मार्च 2020 23 मार्च 2020 को एक रीसेट बटन दबा दिया गया है बाय द मदर नेचर. मदर नेचर ने एक रीसेट, एक रीबूट का बटन दबाया है, एंड मेनी थिंग्स आर नाउ चेंजिंग अराउंड इन द वर्ल्ड. बहुत बड़ा बदलाव आ रहा है और आ चुका है और आने वाला है. इफ द बैटल ऑफ द माइंड इज नॉट टेकन सीरियसली राइट नाउ, वी विल नॉट बी एबल टू एडजस्ट विद द चेंज विच इज गोइंग टू हैपन नाउ. बहुत बदलाव आया, और जब भी बदलाव आता है, कभी भी आया, चाहे वो लोगों के सामने जीएसटी के रूप में आया, चाहे डीमोनेटाइजेशन के रूप में आया, चाहे कोई पॉलिसी प्रोसीजर के रूप में आया, जब भी बदलाव आया लोगों को दिक्कतें और परेशानियां हुई. फिर धीरे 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 लोगों ने उस बदलाव के साथ बदलना शुरू किया, तो वो बदलाव उनके जिंदगी का हिस्सा बनना शुरू हो गया.
और इसीलिए आज इस बैटल को समझना, इस बैटल को जीतना बड़ा इंपॉर्टेंट है, क्योंकि ये जो बदलाव अब आ रहा है ये बहुत फास्ट पेस पे आ रहा है, और आने वाले वक्त में जब मुझे लाइफ बनानी है, मुझे करियर बनाना है, उस करियर का फाउंडेशन रखने का वो टाइम है। आज शायद आप उसी फेज में हो जहां मैं कई साल पहले था, और आज जितना प्राउडली मैं फील कर रहा हूं अपने कॉलेज के लिए वापस आकर एक वेबिनार कंडक्ट करने के लिए, शायद आने वाले वक्त में आप भी ऐसा फील करेंगे। बट उस जिंदगी को बनाने के लिए, उस नींव को रखने के लिए, उस फाउंडेशन को रखने के लिए आज ये बैटल जीतना, ये बैटल को समझना बड़ा इंपॉर्टेंट है। एंड व्हाई इट इज इंपॉर्टेंट, देयर इज अ वेरी फेमस सेइंग बाय सुन ज़ू, व्हाट ही सेज, इफ यू नो द एनिमी एंड यू नो योरसेल्फ, यू नीड नॉट फियर, एंड दैट इज द रिजल्ट ऑफ 100 बैटल। क्योंकि आज जिसके साथ, अगर आप अपने एनिमी को जानते हो, उसकी पोटेंशियल और पावर को जानते हो, तो आप एक बैटल का रिजल्ट एंटिसिपेट कर सकते हो। बट जिस एनिमी को आप जानते ही नहीं है, जिस एनिमी के इंपैक्ट को आप जानते नहीं, जिस एनिमी, वो एनिमी आपके लिए कितना खतरनाक हो सकता है हम जानते नहीं। वो एनिमी क्या है? अनसर्टेनिटी, अननोन। हमें पता ही नहीं अभी आने वाला वक्त कैसा होने वाला है, स्टडीज कैसे होने वाली है, कब जाके हम एक नॉर्मल जिंदगी में आ पाएंगे, किस तरीके से हमें एक आने वाला वक्त में किस तरीके से एक जॉब अपॉर्चुनिटीज क्रिएट होंगी, कौन सी इंडस्ट्री बूम पे जाएंगी, कौन कौन से सेक्टर्स में ग्रोथ अपॉर्चुनिटीज आएंगी, ये सारी चीजें अभी नहीं पता है। इसीलिए आज विनिंग द माइंड बैटल इज वेरी इंपॉर्टेंट, बिकॉज वी आर नॉट अवेयर ऑफ द एनिमी। और जब मुझे जंग जीतनी है, आज जैसे अगर आप मानते हैं, समझते हैं कि अगर हमारा एक वॉर फ्रंट हमेशा खुला रहता है पाकिस्तान के साथ, एक वॉर फ्रंट आज धीरे धीरे बढ़ रहा है चाइना के साथ, इस वक्त अगर हमें ना पता हो, अगर इंडिया को यह नहीं पता हो कि पाकिस्तान की कितनी पावर है और चाइना के पास क्या पावर है, क्या स्ट्रेंथ है, तो इंडिया के पास क्या ऑप्शन बचता है? इंडिया के पास सिर्फ एक ही ऑप्शन बचता है कि अपने आप को दी बेस्ट रखो, अपने आप को परफॉर्म करते रहो, अपने आप को अपडेट करो और अपने आप को बेस्ट रखो, और कोई ऑप्शन ही नहीं है। क्योंकि जितना एंटिसिपेशन आप करना चाहो उसके लिए आपको डेटा चाहिए, और डेटा है ही नहीं। सिमिलरली वी आर फाइटिंग अ बैटल टुडे विद द एनिमी who is unknown. So very important for all of us to be prepared for the worst and the best to come in our life. Because life battle doesn't always go with the stronger or the faster man, but sooner or later, the man who win is the man who think he can. It will start with you, it will end with you. The choice is in your hand whether you choose to be a winner or you choose to be a victim. Ek topi pehni hai bas. You know, there is a hat. वो टोपी पहननी है। जैसे ही मैं एक विक्टिम की टोपी पहनता हूं, मेरे लिए सिचुएशन, क्राइसिस, लाइफ, एक्सक्यूजेस, ये सारी दुनिया खुल जाती है। और जैसे ही मैं एक विनर की टोपी पहनता हूं, एग्रेशन, एसर्टिवनेस, नॉलेज, स्किल्स, अबिलिटीज, परफॉर्मेंस, एक्सीलेंस, ये सब मेरे लिए खुलना शुरू हो जाता है। ये सिर्फ टोपी का बदल है। और टोपी, वेयर आई एम रेफरिंग टू अ हैट, आई एम रेफरिंग टू अ हैट ऑफ माइंडसेट, माइंडसेट। Now my question to all of you, are you really ready to change? Are you really ready to grab that opportunity? Are you really ready and you really love yourself and you really want to create the life you desire? Are you really ready to fight this battle? Are you really ready to make sacrifices in your life? Are you really ready to change yourself? Are you really ready to learn new things? Are you ready to learn how to grab the great opportunity coming on your way? If, thank you so much, that's a wonderful response. If you all are ready, my next question, don't sit idle and react. Don't sit idle and react. Get up and act, because actions are going to create destiny. Actions are going to create results. Nothing can do that. Take actions right now. Take actions of learning. Take actions of being a better individual every single day. Take actions of being a better son, a better student, a better parent, or, you know, a better friend, a better learner. Every day, take one step towards betterment. If you are ready to take these actions, this presentation is going to help you out. Now, grab your pen and paper. अच्छा, there are two instructions right now. Okay, the first instruction is for those who are really, really aggressive and assertive and promising me that they will change and they really have that burning desire in them to change. If you are the one, grab your pen and paper.
If you are the lazy one who are just watching this video, watching this webinar, देखते हैं क्या होता है, क्या सिखाते हैं, क्या पढ़ाते हैं, हम देखते हैं, आप अपना मोबाइल फोन रेडी कर लो, क्योंकि जो मैं सिखाने वाला हूं वो किसी किताब में नहीं होगा. सो या तो लिखना पड़ेगा या उसकी पिक्चर क्लिक करनी पड़ेगी. सो इफ यू आर अ लेजी वन, गेट रेडी विद योर मोबाइल फोन सो दैट यू कैन क्लिक द पिक्चर एंड टेक रेफरेंस. एंड इफ यू आर समबडी हू इज रियली रियली इंटरेस्टेड, ग्रैब योर पेन एंड पेपर एंड हियर आई गो. सो ऑलवेज रिमेंबर द लर्निंग वन. Whenever we want to change, change will come with two aspects. Either the change will come with a growth or a change will come with a grief. Grief is dissatisfactions. Whenever you want to change, sometimes we don't change to the intensity the change is required. हम शायद उस तरीके से बदलाव नहीं करते जैसे बदलाव की जरूरत होती है. हम कई बार वैसा बदलाव नहीं करते या उतना बदलाव नहीं करते जितने की जरूरत होती है या जिस स्पीड से जरूरत होती है या जितनी जरूरत होती है. सो चेंज कैन बी ग्रोथ इफ डन इन द राइट वे, इन द राइट सेंस, इन द राइट पॉसिबल डायरेक्शन और यू नो विद द राइट स्ट्रेटजी. इफ नॉट डन इन द राइट वे इट विल ब्रिंग ग्रीफ. इसीलिए बहुत लोग आपको ऐसे मिलते हैं जो शायद एक ही कॉन्टेक्स्ट की बात करेंगे पर कुछ लोग बोलेंगे कि अगर आप इसी रास्ते से जाओगे तो शायद आप पहुंच जाओगे, और कुछ लोग बोलेंगे कि अगर आप इस रास्ते से जाओगे तो दिक्कतें आ सकती हैं, आप कोई और रास्ता ले लो. इट ऑल डिपेंड्स ऑन हाउ दे रिस्पॉन्डेड टू द चेंज व्हेन दे हैड टू चेंज. जब वक्त बदलाव का था उन्होंने चेंज कैसे लाया, उन्होंने चेंज को कैसे समझा, उन्होंने चेंज को कैसे एंटिसिपेट किया, उन्होंने उस चेंज के लिए कितने कंसिस्टेंट एक्शंस लिए, ये सारी चीजें उस चेंज के समझ और एक्शंस पे डिपेंड करती है. सो चेंज कैन बी अ पॉसिबल अपॉर्चुनिटी और चेंज कैन बी अ पोटेंशियल लॉस. इट ऑलवेज डिपेंड्स ऑन यू, इट ऑलवेज डिपेंड्स ऑन ईच वन ऑफ अस. चेंज इज इक्वल टू ग्रोथ, चेंज इज इक्वल टू ग्रीफ. What do you want in your life? The power is in your hand. आप बदलाव को कितने अच्छे से समझकर और बदलाव की तरफ बढ़ते हो, सब कुछ उसी पे dependent है. So the lesson one, whenever you have to change, when you want to change, you need to first understand what to change, why to change, how to change, when to change, and for whom to change. Five wives and one husband. I hope you all know what, why, when, how, where. So all these answers you need to give to yourself. Define it yourself and then start working towards the change. Agar jugaad aur tukkon ke upar chaloge to shayad ab neev rakh pana achhi aane wale future ke liye bahut mushkil ho jayega. Ek waqt tha jab chal gaya tha lekin ab nahi chalega. I am very sure about it. Aane wala waqt zarur skills ka hai, talent ka hai, knowledge ka hai. लेकिन आने वाला वक्त डिमांड करेगा एक स्ट्रॉन्ग फाउंडेशन का, एक स्ट्रॉन्ग फाउंडेशन जो कहीं पर भी बन सकती है, लेकिन उसके लिए एक बहुत सुंदर, बहुत प्यारी नियत की जरूरत होती है. यू रिक्वायर अ वेरी स्ट्रॉन्ग एंड ब्यूटिफुल एंड प्योर इंटेंशन टू क्रिएट द स्ट्रॉन्ग फाउंडेशन. नाउ सेकेंड, योर थॉट्स आर द आर्किटेक्ट्स ऑफ योर डेस्टिनी. इस बैटल को जीतने के लिए सबसे इंपॉर्टेंट एलिमेंट क्या है जो हमें दिमाग में समझना है, विचारधारा. ये थॉट्स है जो मेरी डेस्टिनी डिफाइन कर रही है. वो क्या प्रोसेस रहता है मैं आपको प्रोसेस समझाता हूं और उसके बारे में फिर आपको एक एक करके डिटेल में समझाऊंगा. थॉट्स, विचार, थॉट्स इफ गेट एसोसिएटेड, अगर थॉट्स को एक पावरफुल इमोशंस के साथ जोड़ दिया जाता है तो वो थॉट नेक्स्ट लेवल पर चला जाता है. और नेक्स्ट लेवल पर जाने के बाद अगर उस थॉट को एक रीजन मिल जाए, एक कॉज मिल जाए, एक स्ट्रॉन्ग यू नो रीजन टू मूव अहेड मिल जाता है, तो फिर वो रीजन की वजह से वो एक्शंस लेना शुरू करता है. और वो कंसिस्टेंट एक्शन अगर सही दिशा में, सही डायरेक्शन में लेकर जाते हैं तो वो फ्यूचर क्रिएट करते हैं जो मैं डिजायर और डिजर्व करता हूं, और वो ही मेरी डेस्टिनी क्रिएट करते हैं. सो एक विचारधारा आपका डेस्टिनी, आपका फ्यूचर क्रिएट कर सकती है. और अगर आज आपकी थॉट प्रोसेस नेगेटिव है, अगर आपकी थॉट प्रोसेस डाउटफुल रहती है, अगर आपकी थॉट प्रोसेस सस्पिशियस है, आपकी डेस्टिनी कैसे होगी आप खुद सोच सकते हो. व्हाट यू नीड टू अंडरस्टैंड, थॉट्स, एवरी डे वर्क ऑन पॉजिटिव थॉट्स.
There is something called, if you want to write down, write it down. There is something called positive affirmations. If you want to be a part of my Facebook group, you can join my Facebook group. I do a lot of these activity with people where I help them through positive affirmations. But later I will tell you about more about that. But right now, what is more important is saying the right words. Jo aap bolte ho, wo yahan pe jaake encode ho jata hai. If you say, let's example, if you say, I think I can do it, and you say, I can do it, and you say, I will do it. The three statements, I think I can do it, I can do it, and I will do it, almost means the same. But if you see most of the people around you, what they speak, either they speak, I think I can do it, or they speak, I can do it. There you will find very few people who will always say that I will do it. Now, what is the meaning when you are saying these words? When you say, I think I can do it, kya dimag ko aapne command diya? I'm 50% sure whether I can do it or I cannot do it. Okay? Kya dimag ko bola? I think I can do it. So, main khud hi sure nahi hu ki ho payega. Aur main apne dimag ko encode kar raha hu. Acha, uske paas command kahan se aayega? Jo main bolunga, wohi to wo sun raha hai. Wohi to wo command mein leke ja raha hai. Now, my brain gets a question mark. So when I say, I think I can do it, and I'm expecting what I'm now, the irony is I'm expecting 100% output. Humme se kaun aisa hai jo dimag ko bolta hai ki yaar ek kaam karte hain, ye exam mein na meri zyada tar taiyari ho chuki hai. Let's just operate on 50%. 50% bhi tu operate karega na to sab kaam theek ho jayega. Kitne log aise bolte hain? Kabhi bhi nahi bolte. Hum hamesha, chahe hamari preparation ho ya nahi ho, hum apne dimag se 100% output expect karte hain. Yes or no? Yes. So we expect 100% output, whether we are giving 100% input or not. How that can be possible from something, be it a supercomputer. But is supercomputer ko jab sahi input nahi diye jayenge, to sahi output expect agar aap karte ho, to aap galti karte ho. Aap galti karte ho. Aur ye kabhi bhi nahi honi chahiye. Now comes the second situation where I say I can do it. What does that mean? That I have the potential to do it. जब आप बोलते हो I can do it, आप क्या बताने की कोशिश कर रहे हो कि मेरे पास समर्थ है, potential है और मैं कर सकता हूं. Third element comes, I will do it. What does that means? No matter what, कुछ भी हो जाए, दुनिया इधर की उधर हो जाए, but I will do it. I want to tell you how these thoughts, because this is very very important principle, very very important principle. I want to give you one more example. And I think most of you will connect with me on this example. Assume karte hain ki hum sabko ek journey cover karni hai from from Delhi to Chandigarh. Aur Sonipat raste pe aata hai aur Murthal ke paronthe khaye bagair shaadi koi aage badhta hai. So let's understand this beautiful journey now. Okay? Assuming ki hum log Delhi mein rehte hain aur hame Sonipat pass karte hue Chandigarh jana hai. Ye route hai. इस रूट पे चलते वक्त मैंने सैटरडे को, मैंने फ्राइडे रात को अपनी फैमिली के साथ प्लान किया कि हम दिल्ली से निकलेंगे सुबह सुबह और चंडीगढ़ जाएंगे, दो दिन मस्ती करेंगे एंड वी विल कम बैक. प्लान के हिसाब से मैं सैटरडे मॉर्निंग शुरू होता हूं और मैं चलना शुरू करता हूं. नाउ आई वॉन्ट टू कोट अ रेफरेंस, और वो मैं रेफरेंस इसलिए दे रहा हूं क्योंकि वो सिचुएशन ना हम सबके दिमाग से अभी तक निकली नहीं है, तो वो समझना, वो रिलेशन अच्छा कोरिलेट कर सकती है और आपको समझा सकती है. और सैटरडे सुबह जब मैं निकलता हूं तो मुझे पता चलता है कि जाट आंदोलन दोबारा से शुरू हो गया, और वही सोनीपत से लेके पानीपत, अंबाला, ये बेल्ट का पूरा फ्रीज है, हर तरफ से सीलिंग है, कोई जा ही नहीं सकता, और एक रॉयट तरीके का सिचुएशन पैदा हो गया. और मैं दिल्ली से निकलना शुरू किया था और मैं करनाल बाईपास तक आया और मुझे ये पता चला. Most of you, what you will do, you will go back. Why you will go back? Because there is no other alternate route. Main wo aapko assumption isliye bata raha hu kyunki sab routes andar ke closed hai. Aur aap mein se zyada tar log wapas aa jayenge aur main bhi wapas aa jaunga. Kyun? Kyunki main ghumne hi to ja raha tha. Is weekend nahi jaunga, agle chala jaunga. Abhi is roid ki situation mein main jab ja hi nahi sakta, mujhe pata hai aane wale waqt mein, agar main aage jata hu to shayad main ek musibat mein fas sakta hu, main jam mein fas sakta hu, main kyun chahunga aisa parivar ke sath fasna. Now there is a second situation, same route, Delhi to Chandigarh.
अब फ्राइडे रात को मुझे एक कॉल आता है, सैटरडे अर्ली मॉर्निंग मुझे एक कॉल आता है, और मैं कौन हूं, आप सभी लोगों की बात कर रहा हूं, आप सब लोगों को एक कॉल आता है कि आपका एक बड़ा भाई या छोटा भाई है जिसका नाम है डॉक्टर अंशुल डिंगरा, जो कि चंडीगढ़ में पढ़ने गया हुआ है, और उसका एक सीवियर एक्सीडेंट हो गया और वो एक बहुत क्रिटिकल कंडीशन में है और उसके पास कोई नहीं है उसको मदद करने के लिए. सेम रूट, सेम सिचुएशन, बट नाउ आई एम वेरी श्योर, विदाउट आई एम टेकिंग आंसर फ्रॉम यू, आई एम वेरी श्योर आप में से हर इंसान जो कुछ कर पाएगा, चाहे लोगों के हाथ जोड़ने पड़े, पांव पड़ने पड़े, आपको जैसे भी वो रूट लेना पड़े, चाहे फ्लाइट से जाना पड़े, आप दुनिया भर के फोन करके जितनी मदद पहुंचाने की कोशिश करोगे, आप वो सब करोगे, सब कुछ करोगे. क्यों? क्योंकि अब सवाल किसी अपने का है. और सबसे बड़ा इंपॉर्टेंट क्या हुआ इन दोनों सिचुएशन के अंदर, क्या बदला हमारा दिमाग में? सबसे पहली चीज क्या बदल गई? थॉट. सबसे पहली चीज क्या बदली? थॉट. उस थॉट ने क्या, किसको, उस थॉट को पावरफुल किसने बनाया? इमोशंस ने. पहला इमोशंस था मस्ती, लेकिन मस्ती वर्सेस रिस्क. मैंने मस्ती को डिलीट कर दिया और रिस्क को कंसिडर करते हुए मैंने यू टर्न ले लिया. अब क्या है सिचुएशन? अब इमोशंस क्या है? मस्ती, सॉरी, ब्रदर वर्सेस रिस्क, लाइफ वर्सेस रिस्क. मैंने किसको चुना? लाइफ को चुना और रिस्क को मैनेज करने की कोशिश करी. सो थॉट्स के बाद आता है इमोशंस, और इमोशंस के बाद आया रीजन. रीजन इतना स्ट्रांग था कि भाई है, अगर उसको अगर मैं अपने के लिए नहीं जा पाया तो फिर मैं क्या करूंगा? तो फिर मैं जो कर सकता होऊंगा वो करूंगा, वो मेरा होगा रीजन, और उसी के हिसाब से मेरे एक्शंस डिफाइंड होंगे, उसी के हिसाब से मेरी डायरेक्शन डिफाइंड होगी, और वो ही डिसाइड करेगी मेरी डेस्टिनी कि मैं चंडीगढ़ पहुंचता हूं कि मैं नहीं पहुंचता हूं. दीज टू सिचुएशंस माय डियर फ्रेंड इज मोर देन इनफ फॉर यू टू अंडरस्टैंड ईच एंड एवरी एस्पेक्ट ऑफ योर लाइफ. ये दो सवालों के, ये दो सिचुएशन अगर आप समझ गए तो फिर आप जिंदगी को समझ सकते हो. You will understand the power of purpose. You will understand the power of emotions, cause, actions, directions, and you will create your own destiny. Or, ऐसा नहीं करते अगर, तो हर वक्त जीवन के अंदर आप एक डॉक्टर अंशुल ढिंगरा, जो आपका भाई है, जो आपका छोटा या बड़ा भाई है, आप उसको हॉस्पिटल जाने का वेट करते रहोगे. आप वेट करते रहोगे एक ऐसी वॉर सिचुएशन का जो आए और आपको फिर धक्का दे, तब आप थोड़ा काम करोगे, अगर आप इस मॉडल को नहीं समझते. और यह आज समझना इसलिए जरूरी है क्योंकि आज हम एक इमोशनल टर्मोइल से गुजर रहे हैं. कितनी फीलिंग्स नेगेटिव रोज दिन में आ रही है, और वही इमोशंस मेरे रीजंस पे इफेक्ट करते हैं, वही इमोशंस मेरे एक्शंस पे इफेक्ट करते हैं, वही मेरी डायरेक्शन पे इफेक्ट करते हैं, और मैं हमेशा कंफ्यूज रहता हूं, स्ट्रेस्ड रहता हूं. कोई नहीं आएगा बचाने के लिए, हमेशा याद रखना. फाउंडेशन आपको खुद बिल्ड करनी है, और यह प्रोसेस है बिल्ड करने का. विचारधारा ठीक करो, बहुत कुछ ठीक हो जाएगा. सेकंड, डील विद फैक्ट्स एंड नॉट फिक्शंस. किसी ने कहा है कि इस फील्ड में स्कोप है, किसी ने कहा है कि यह कॉलेज इतना अच्छा है, किसी ने कुछ कहा है, किसी ने कुछ कहा है, किसी ने किसी सब्जेक्ट के बारे में कहा है, किसी ने कुछ, यू नो, we all, most of the time, the decisions we are taking, some of the crucial and important decisions of our life which we are taking are based on fictions and not facts. नहीं है जरूरी कि अगर आपका एक भाई आज इंजीनियर है और वो सक्सेसफुल है तो आप भी हो सकते हो. और नहीं ऐसा है कि अगर आपके खानदान में कोई इंजीनियर नहीं है तो आप एक अच्छा इंजीनियर नहीं बन सकते हो. डील विद फैक्ट्स एंड नॉट फिक्शंस. शायद जब मैं इस उम्र में था, जब मैं आपकी जैसी उम्र में था और ये डिसीजन लेना था, मैं आज अपने गुरुओं को थैंक यू बोल रहा हूं. और उस वक्त एक ऐसा था जो शायद मुझे ये लोग कुछ अच्छे भी नहीं लगते थे, क्योंकि ये हर वक्त मुझे पढ़ने के लिए बोलते थे, ये हर वक्त मुझे शायद ऐसी चीजें करने के लिए बोलते थे जो शायद उस वक्त मुझे अच्छी नहीं लगती थी. मुझे लगता था यार मेरी लाइफ, मेरा यू नो, ये टाइम अगर निकल गया तो मेरा जिंदगी चली जाएगी. कुछ नहीं हुआ. आई वॉन्ट टू टेल यू वेरी ऑनेस्टली एंड ओपनली, टूडे I am a known trainer in more than 6 countries. I have worked with some of the great gurus in the world. I am privileged to of all these things. And neither I am an IITian nor I am from any IIM. Na main IITian hu na main IIM hu. Aur na hi
शायद मैंने कभी ऐसी इच्छा रखी थी या मुझे अपने ऊपर ऐसा कॉन्फिडेंस था कि मैं जा पाऊंगा, लेकिन आज आई कैन वेरी प्राउडली से दैट फ्रॉम दिस सिटी ऑफ सोनीपत वेयर आई डिड माय ग्रेजुएशन, वेयर आई लेड माय फाउंडेशन, व्हेन आई स्टार्टेड वर्किंग, what I did, one great thing about, you know, what I'm able to achieve is the clarity towards what, where I want to go. And that's what I'm able to create. So deal with facts and not fictions. Shayad mujhe pata bhi nahi tha trading industry kya hai. Shayad us waqt mujhe ye sab cheezon ke bare mein nahi pata tha. मैं कॉलेज के फेस्ट में बोलता था, मैं एक स्पीकर था, मैं एक अच्छा डिबेटर था, मैं ये सब कर रहा था, लेकिन ये सब को मैं यूज करके एक अच्छा प्रोफेशन बना पाऊंगा? और इस इंजीनियरिंग डिग्री ने मेरे लाइफ के अंदर एक स्ट्रक्चर लाने की कोशिश करी, क्योंकि इंजीनियरिंग इज ऑल अबाउट डिसिप्लिन, इंजीनियरिंग इज ऑल अबाउट स्ट्रक्चर्स, डिसिप्लिन, सिस्टम्स, प्रोसेसेस. इफ यू want to get all these things in your life, this is something, a wonderful platform. So deal with facts and not fictions. So what happens, because jab bhi ye bura waqt aata hai, hum zyadatar log abhi WhatsApp ki information, hamare waqt mein to shayad ye sab cheeze thi nahi, to shayad utni distraction nahi thi. Aaj ye sab cheeze itni zyada hai ki ye distractions bahut hai. So jitna aap apne aap ko distract karna chaho, you are open. But I want all of you, this is my humble request to the future of this great nation, deal with facts and not fiction. बहुत लोग हैं जो शायद fictions के ऊपर decisions ले रहे हैं, गड़बड़ हो जाएगी life के अंदर. Managing decisions and time, very very important. सही वक्त पर सही decision लेना बड़ा important है, और जबकि वक्त ऐसा चल रहा हो, वरना क्या होता है? I want to tell you that wrong decision at right time, what is it called? It is called a mistake. Wrong decision at a right time is called a mistake. Wrong decision at wrong time create disaster. Right decision at wrong time is an acceptance. वक्त गलत है और आप सही decision लेने की कोशिश कर रहे हो, an acceptance. Nobody is going to accept. Finally, right decision at right time is growth and success. Very, very important for all of you. Now, why I'm sharing all this? Because today, you have to take decisions. You have to take some great decisions for your life. You have to take some great decisions for your future, for your career. You have to maintain, you have to understand the decision, managing your decision with your time. Very, very important. Varna hum waqt ko koste hain ya apne decision ko koste rehte hain. So right now, very, very important. Aaj aap log ek battle aur fight kar rahe ho, wo kis cheez ki battle hoti hai? अपने मम्मी पापा को कन्विंस करने के लिए कि आप क्या करना चाहते हो. और ये बैटल कौन जीतता है पता है? ये बैटल सिर्फ वो इंसान जीतता है जिसके पास क्लैरिटी होती है कि उसको करना क्या है. ये बैटल वो जीतता है जो पैशनेटली अपनी आंखों के अंदर वो पैशन और एग्रेशन अपने माता पिता को दिखा पाता है कि वो क्यों ही करियर क्यों बनाना चाहता है, उसका लॉजिक क्या है, उसका रिसर्च क्या है, उसके पास फैक्ट्स क्या है, एंड व्हाई ही वांट्स टू टेक दैट डिसीजन. और क्योंकि हम ज्यादातर लोग उस स्टेज के अंदर एक गड़बड़ कर जाते हैं, दैट इज आवर इनएबिलिटी ऑफ कन्विंसिंग आवर पेरेंट्स इन द राइट वे. वी वांट टू इधर थ्रेटन देम, पुश देम, फोर्स देम, बट वी डोंट कन्विंस देम. एंड इफ दैट इज समथिंग, एंड दैट इज वेयर ऑल दैट डिजास्टर्स हैपन. So what is more important right now? If you really want to convince your parents, get ready with your facts, clear your thoughts, have one direction, get your research right, and then on the right time, search for a right time when your parents are in a certain good mood, and then go and take help them or give them the right input to help you take right decisions. Very, very important. Ye trick bata raha hu aapko aaj. Bahut important trick hai. Okay? Next very important point, quality of your life is the quality of your communication. Aap apne aap se kaise baat karte hain, that will define the quality of your life. And quality is very, very important for all those people who are, you know, who will enter into the professional world. You will be judged, you will be evaluated, you will be promoted, appreciated only when you do quality work in your life.
So quality of your life is the quality of your communication, and most importantly is your internal communication. आप अपने आप से कैसे बात करते हैं? अगर आप सारा दिन खुद ही सेल्फ डाउट में रहते हैं कि शायद मैं ये नहीं कर सकता, शायद पता नहीं हो पाएगा कि नहीं, ये एग्जाम्स क्लियर होंगे कि नहीं, मार्क्स अच्छे आएंगे कि नहीं, मुझे अच्छा कॉलेज मिलेगा कि नहीं, ये होगा कि नहीं, वो होगा कि नहीं, अगर इसी तरीके के डाउट में आप रहोगे, हाउ कैन यू इमेजिन अ ग्रेट क्वालिटी ऑफ लाइफ? You cannot do that. Next to impossible. So improve your quality of communication. आप अपने आप से कैसे बात करते हो, ये बहुत बहुत important element है, because वहीं से thought पैदा हो रहे हैं, और thought, emotions, emotions, actions. Now creating a life blueprint is very very important. I hope ये कुछ लोगों के लिए शायद ये शब्द बहुत भारी होगा कि यार अभी तो मैं बच्चा हूं, अभी तो 12th करी है, अभी तो कॉलेज में हूं, किस तरीके से. बट ब्लूप्रिंट समझना बहुत बड़ा एक कोई बहुत बड़ी यू नो रिसर्च या साइंस नहीं है इसके पीछे. कुछ सिंपल एलिमेंट्स हैं जो अपनी लाइफ में क्लैरिटी होने के लिए बड़े इंपॉर्टेंट है. अगर लाइफ conditions, कुछ भी कंडीशन हो लाइफ की, कुछ भी, बुरा भला, अच्छा, पैसा है पैसा नहीं है, लोन लेना है आगे बढ़ना है, चैलेंजेस हैं, परेशानियां हैं, कुछ भी लाइफ की कंडीशन हो, अगर ब्लूप्रिंट है तो वो हैप्पीनेस लाता है. क्यों? क्योंकि मेरे पास क्लैरिटी है. आज शायद मेरे पास पेन डिससैटिस्फैक्शन इसलिए है क्योंकि मैंने अपने एक्शंस के पीछे कभी लॉजिक या रीजन ढूंढने की कोशिश ही नहीं करी. शायद मेरे दोस्त ने बोला तो मैंने कर दिया, शायद किसी ने बोला तो मैंने कर दिया. I am taking most of the decisions of my life by getting influenced by someone. So मैं कौन हो गया हूं? मेरे पास ना अपना कोई वेटेज ही नहीं रहा, मेरे पास अपना थॉट प्रोसेस ही नहीं रहा. So ब्लूप्रिंट क्या देता है? ब्लूप्रिंट वो वैल्यू सिस्टम है, वो आधारशिला है जिसके ऊपर शायद हिंदुस्तान की या इंडिया की एक नींव रखी गई थी, शायद हरप्पा सिविलाइजेशन या बड़ी बड़ी सिविलाइजेशंस की नींव रखी जाती है, या एक बड़ी ऑर्गेनाइजेशन की, या आज अगर BMIT इतना कामयाब एक कॉलेज बन पाया, एक ऑर्गेनाइजेशन के रूप में वो आज चल पा रहा है, तो BMIT के पीछे भी एक बहुत स्ट्रॉन्ग ब्लूप्रिंट रहा है. ऐसे ही हर ऑर्गेनाइजेशन के पीछे, हर संस्था के पीछे, हर सिविलाइजेशन के पीछे, हर घर के पीछे एक बहुत स्ट्रॉन्ग ब्लूप्रिंट है. आपके परिवारों के पीछे भी एक बहुत स्ट्रॉन्ग ब्लूप्रिंट है जो शायद आपके दादा परदादाओं ने डाला है. इसीलिए शायद वो वैल्यू सिस्टम आज भी कैरी होकर आपके घर तक आता है और आप लोग उस वैल्यू सिस्टम का एक पार्ट हो. लेकिन अगर आज आप अपने आप को ओवर स्मार्ट समझकर सिर्फ अपनी धुन में आगे बढ़ोगे एंड यू डोंट हैव रीजंस ऑफ व्हाई यू आर डूइंग सर्टेन थिंग्स, यू डोंट हैव क्लैरिटी ऑफ व्हाई यू आर डूइंग, यू आर नॉट डूइंग एक्शंस इन वन डायरेक्शन एंड परफॉर्मिंग कंसिस्टेंटली इन वन डायरेक्शन, एंड इफ यू डोंट हैव अ ब्लूप्रिंट, माय डियर फ्रेंड, यू आर प्लेइंग विद योर लाइफ एंड लाइफ ऑफ पीपल अराउंड यू. I'm sorry I'm sounding rude, but that's the reality. If you don't create a life blueprint right now, who you are, who you want to be, what you want to do, how you have to do, what all things you need to learn, what skill set you need, what knowledge you need, how, what kind of attitude you really want to possess, ये सारी चीजों के बारे में अगर आप एक basic learning और knowledge नहीं लेते, जितना मर्जी बड़ा ढांचा बना के चल लो, आपके पास blueprint नहीं है, you will never be happy. Never be happy. शायद आज आप मैं आज एक एक you know I'm a little emotional because of this webinar doing for BMIT. I still remember you know बाहर जाकर और वो एक चाय पीते वक्त जो discussions हुआ करती थी शायद कई बारी. आज भी याद है कि कई teachers के साथ बैठकर जब एक career के बारे में जब बहुत strong brainstorming किया करते थे कि उनका लाइफ एक्सपीरियंस क्या है, वो जानने की कोशिश किया करते थे. बहुत बड़ा एलिमेंट हमें वहां से सीखने को मिला और मुझे तो पर्सनली बहुत कुछ सीखने को मिला था. सो वो धीरे धीरे वो सारे इनपुट्स जो शायद अलग अलग टीचर्स के थ्रू उस टाइम मिल पाए, वो बहुत बड़े एक वैल्यूएबल इनपुट के रूप में है. एंड आई स्टिल हैव आई थिंक यू नो आई स्टिल रिमेंबर व्हाट आई गॉट फ्रॉम वंडरफुल टीचर्स of my life. So blueprint, very very important. Another very very important thing that we all need to understand right now, what is the real difference between resources and resourcefulness? Resources kabhi bhi pure nahi hote, kabhi
मेरे पास पर्याप्त मात्रा में सब कुछ नहीं होता, मुझे कभी कहीं ना कहीं किसी ना किसी चीज का जिंदगी में अभाव जरूर लगता है। और जिन लोगों को रिसोर्सेस की कमी लगती है वो बहुत ज्यादा रिसोर्सफुलनेस को कभी शायद ही प्रैक्टिस भी नहीं कर पाते। नाउ व्हाट इज द डिफरेंस बिटवीन रिसोर्सेस एंड रिसोर्सफुलनेस? रिसोर्सेज हैं आपके लिए फैसिलिटीज, इंफ्रास्ट्रक्चर, एसी, बुक्स, अच्छे बड़े कीमती लैपटॉप्स, ये सब चीजें क्या हैं? रिसोर्सेज हैं। हम रिसोर्सेज के होने के बाद समझते हैं कि शायद मैं पावरफुल हूं, शायद मैं सक्षम हूं। सक्षम वो इंसान नहीं जिसके पास बहुत रिसोर्सेज हैं, सक्षम वो इंसान है जो दिमाग से रिसोर्सफुल है, who understands this world, who understands that, you know, who is वो दिन में ना 10 बार ग्रैटिट्यूड फील करता है अपने पेरेंट्स के लिए, अपने गुरुओं के लिए, अपने इस परमात्मा के लिए जिन्होंने इस धरती पर भेजा कुछ अच्छे कार्य करने के लिए, एक अच्छे माता पिता के पास भेजा, 3 वक्त का खाना खा पा रहे हैं, ये सब जो एक ब्लेसिंग्स है हमारे लिए। इफ वी कंसिडर ऑल दीज ब्लेसिंग्स एंड वी फील दैट वी हैव गॉट एवरीथिंग वट वी कैन एक्सपेक्ट फॉर, वी आर रिसोर्सफुल। I want to give you this definition, why it is important. I want to read this so that if you are watching this slide, do read this. This is very, very important information for all of us. The truth is, resources are never the real problem. The real problem is the lack of resourcefulness. And the ultimate resource is human emotion. जैसे ही मैं अभाव की feeling लाना शुरू करता हूं, मुझे हर जगह पर अभाव दिखता है। मैं कॉलेज में आऊंगा, मुझे कॉलेज में दिक्कतें दिखेंगी, मैं घर में जाऊंगा, मुझे वहां दिक्कतें और कमियां दिखेंगी। ये कमियां है नहीं, ये कमियां मेरी सोच में बन चुकी हैं। ह्यूमन इमोशन इज हाउ वी गेट द रिसोर्सेज वी नीड। वी टेंड टू फॉरगेट दिस बिकॉज वी लिव एंड ऑपरेट इन अ कॉग्निटिवली ड्रिवन वर्ल्ड। आज के जमाने में ये ड्रिवन जो वर्ल्ड है वो एक कॉग्निटिवली ड्रिवन वर्ल्ड बहुत ज्यादा हो गया। लोग बहुत ज्यादा यू नो प्रैक्टिकल और इमोशनल, प्रैक्टिकल और रैशनल होकर सोचना शुरू कर चुके हैं, मुझे क्या मिलेगा, मेरा क्या फायदा होगा। इस सब थॉट प्रोसेस से जब चीजें ड्राइव हो रही होती हैं तो रिसोर्सेज की कीमत ज्यादा लगती है, रिसोर्सफुलनेस कम लगता है। And if we reached a point where it seems like we can't figure out a solution, that is when the illusion of failure keeps us from reaching our goal. But in reality, if we feel strongly that we are enough about something, no amount of time or perceived lack of resources would keep us of achieving what we want. Today, I can proudly say that my 4 years in BMIT under the leadership of various teachers and gurus, after that in my whole career with various organizations and gurus, what I have been able to achieve is one thing, one great thing, is a feeling of resourcefulness. This is the greatest gift which I got from my teachers in my life. Second, always remember, we are not animals. We are not a product of what happened to us in our past. We have the power of choice. इसके पीछे ना एक छोटी सी कहानी है, and I want to share this with all of you. अब होता क्या है? एक दिन सारे लोग जो धरती पे रहते हैं, वो गुस्से में जाकर बोलते हैं कि यार हम लोग मिलकर ना भगवान के पास चलते हैं। और भगवान जी इसको बोलते हैं कि भगवान जी हमें मजा नहीं आया, आपने हमें यहां भेज दिया धरती के ऊपर। So, वो लोग भगवान जी के पास पहुंचते हैं, ब्रह्मा विष्णु महेश, आई थिंक यू नो आई जस्ट टेकिंग अ स्टोरी अंडरस्टैंड फ्रॉम अंडरस्टैंडिंग पर्सपेक्टिव। तो जैसे हम लोग एक पिक्चर में या यू नो सीरियल में देखते हैं ब्रह्मा विष्णु महेश और सारी दुनिया खड़ी है और वो लोग अपनी अपनी कंप्लेंट सुना रहे हैं कि भगवान जी देखो आपने ना गलत किया, अगर बनाना था तो हम सबको एक जैसा बनाते, आपने किसी को काला, किसी को गोरा, किसी को मोटा, किसी को पतला, किसी को लंबा, किसी को ठीकना छोटा, ऐसा बना दिया। ये इतनी आपने इनइक्वालिटी कर दी, मजा नहीं आ रहा अभी हमें जीने का। सो भगवान जी को बोला गया कि भगवान जी चलो एक काम करो, अब आपने कर तो दी गलती, भगवान को बोल रहे हम, ओके अब आपने कर तो दी ये गलती, पर एक काम करते हैं, आप ना कुछ ऐसा दे दो जो हम सबके पास कॉमन हो और वो इतना पावरफुल हो, इतना शक्तिशाली हो कि हम सब भूल जाएं ये बातें जो हम आपके पास लेकर आए हैं और अपनी शिकायतें भूल जाएं, ऐसी कुछ चीज हमें दे दो।
तब भगवान ने क्या दिया था? भगवान ने हर एक इंसान को एक ऐसी पावर दी थी जिससे वो अपनी डेस्टिनी लिखता है, एक ऐसी पावर दी थी जो हर वक्त, हर क्षण, हर सेकंड उसके साथ रहती है, एक ऐसी पावर जो सब कुछ डिफाइन कर सकती है, एक ऐसी पावर जो जिंदगी में ट्रांसफॉर्मेशन ला सकती है, एक ऐसी पावर जो उसकी लाइफ में बहुत बड़े बदलाव और चेंजेस ला सकती है, और हर वक्त ये पावर उस इंसान, हम सब के पास होती है, एंड दैट इज कॉल्ड अ पावर ऑफ चॉइस. एंड आई हैव दिस ब्यूटिफुल डेफिनेशन टू एक्सप्लेन. एवरीथिंग यू डू फ्रॉम मॉर्निंग टू इवनिंग, चाहे आप ब्रश कर रहे हो, आपके पास चॉइस है अच्छे से ब्रश करना है या नहीं करना है, पढ़ाई अच्छे से करनी है या नहीं करनी है, अच्छा बच्चा बन के रहना है घर में या नहीं रहना है, माता पिता की इज्जत करनी है या नहीं करनी है, किसी दोस्त का फोन आया ढंग से बात करनी है या नहीं करनी है, टीचर की रिस्पेक्ट करनी है या नहीं करनी है, ये सारी की सारी चीजें आपकी लाइफ के इवेंट्स हैं. आप उन इवेंट्स में क्या चॉइस लेते हो वो उस इवेंट का रिजल्ट डिफाइन करता है. अब आपके सामने बहुत सारी इवेंट्स आने वाले हैं, अब आपके सामने बहुत सारे इवेंट्स आने वाले हैं, आप कैसी चॉइसेस लेते हो वो ही डिफाइन करेगा आपको क्या रिजल्ट मिलेगा. सो बी वेरी वेरी केयरफुल व्हाइल यूजिंग दिस पावर ऑफ चॉइस. ये एक ऐसी पावर है जो हमारे को डिफाइन कर सकती है. अ मैन इज अ प्रोडक्ट ऑफ हिज चॉइसेस, देयर इज आल्सो वन स्टेटमेंट लाइक दिस. सो remember to use your choices at the right time and create right results. Very important. Ye bhi ek bahut important slide hai. Understanding and mastering science of achievement and art of fulfillment. To ye meri sabko suggestion hai. Aap mano na mano aapki hai, par ye mera personal life example hai. Maine pichle 4.5 saalon ke andar, जब मैं MSME सेक्टर के साथ, माइक्रो स्मॉल मीडियम एंटरप्राइजेस के साथ काम कर रहा था, आई मेट अराउंड 300 टू 400 ऑफ दोज एंटरप्रेन्योर्स एंड आई वर्क्ड क्लोजली विद 150 ऑफ देम. मैंने क्या देखा? उन्होंने पैसा बनाया, हाँ बनाया. उन्होंने बहुत पढ़ाई करी, हाँ करी. उन्होंने आज एक अच्छा एम्पायर खड़ा किया, हाँ किया. आज उनका नाम है, हाँ है. बट क्या वो ये सारी जिंदगी में, जब तक ये बन रहा था, ये 15 साल, ये 20 साल, ये 25 साल, क्या वो इस टाइम को जी पाए थे ढंग से? तो आंसर वॉज नो. क्या? सो वेरी इंपॉर्टेंट, इस वक्त ना हम सब एक रैट रेस की तरफ भागते हैं, एक कंपटीशन की तरफ भागते हैं, और कंपटीशन ना कभी जिंदगी में किसी के साथ नहीं होता, कभी भी नहीं होता. एक वर्ड मुझे एक मेरे गुरु ने दिया था, और आज तक उसी वर्ड के बलबूते पर शायद मैं वो कर पाया जो मैं आज कर पाया. मैंने बहुत बड़े बड़े चैलेंज एक्सेप्ट करे, और शायद अपनी उम्र और अपनी, आई एम यूजिंग अ लिटिल रूड वर्ड मे बी, बट दैट्स अ राइट वर्ड टू बी कनेक्टेड विद ऑल ऑफ यू. मैं अपनी उम्र और अपनी औकात से बढ़कर काम कर पाया, और उस वक्त जो मेरे साथ के लोग कर पा रहे थे, शायद मैं उससे बड़े चैलेंजेस ले पाया. और वो वर्ड जो मेरी जिंदगी में मुझे मिला था, वो वर्ड था डोमिनेंस. मैंने कभी जिंदगी में कंपटीशन समझा ही नहीं, और मैं हमेशा से कंपटीशन से एक स्टेप आगे था. जब मार्केट में 2007-08 के बाद, जब मार्केट के अंदर न्यूरोलिंग्विस्टिक प्रोग्रामिंग करने वाले प्रैक्टिशनर्स और ट्रेनर्स की डिमांड धीरे धीरे बढ़ रही थी, उस टाइम मैं एशिया के अंदर कुछ गिने हुए ट्रेनर्स में था जो मास्टर NLP सर्टिफाइड प्रैक्टिशनर्स थे. 2010 के अंदर जब डायरेक्टिव कम्युनिकेशन साइकोलॉजी, जो कि आर्थर करमाजी, वन ऑफ द टॉप 10 लीडरशिप गुरु का एक प्रोडक्ट है, वो इंडिया के अंदर इसको लॉन्च करने वाले थे, तो मैं फर्स्ट बैच, फर्स्ट पास आउट पार्टिसिपेंट बना. आई वाज एबल टू क्लियर ऑल द लेवल 4 ऑफ दोस सर्टिफिकेशन बाय द वर्ल्ड लेजेंड आर्थर करमाजी. एंड एवरी टाइम इन माई लाइफ आई वॉज वन स्टेप अहेड इन माई करियर, वन स्टेप अहेड. एंड टूडे when people were doing different kind of programs in my industry, I wanted to create that dominance. Hence, I went to US to get the best man agree to give me the first certification for India. And that is the Brian Tracy. Brian Tracy ke bare mein agar aap padhenge, he is one of the top 10 legends in the world. And I am his only and first certified trainer and coach in India, who has the license and empowerment to conduct trainings based on his learning. तो मेरी पूरी लाइफ के अंदर ना, मैंने एक चीज बहुत अच्छे से, एंड आई एम रियली अ प्रोडक्ट ऑफ सम ग्रेट लर्निंग्स एंड ग्रेट टीचिंग्स बाय माय गुरुज,
And I always admire about that fact. So somebody who gave me this concept of dominance, and I really want to live that throughout my life. Whenever you will find me in future, I want to live that expectation that I'm one step ahead of what people, regular people are doing. And that is where you will be able to enjoy this journey when you will craft this journey beautifully. ये जर्नी का मजा तब है, अगर वही जर्नी की बात करें दिल्ली टू चंडीगढ़, ये जर्नी का मजा तब है जब मैं घर से प्लान करके निकलूंगा कि मेरा पहला स्टॉप शायद मूर्थल का एक ढाबा होगा, शायद दूसरा स्टॉप मैं करनाल हवेली पे लूंगा, तीसरा स्टॉप शायद मैं इधर लूंगा, चौथा इधर लूंगा और फिर शायद चंडीगढ़ जाऊंगा. आई वॉन्ट टू एंजॉय दिस रूट, क्योंकि इफ आई जस्ट गो, बिकॉज अभी मेरे पास अगर मैं घूमने जा रहा हूं तो मैं शायद ये घूमता हुआ जाऊंगा. So you need to, you know, this is also your choice. आप गाड़ी चलाकर 120, 140, 200 की स्पीड से फटाफट चंडीगढ़ पहुंचना चाहते हो तो पहुंच जाओ, और फिर वहां जाके सोचो कि यार मूर्थल पे खाना खा लेते, वहां जाके सोचो कि करनाल पे रुक जाते, या वहां जाके सोचो कि यू नो अंबाला रुक जाते. फॉर एग्जाम्पल, यू नो आई एम रिलेटिंग विद दिस जर्नी, तो रुक सकते थे ना, क्यों नहीं रुके, क्या जल्दी थी, किस लिए भागना है. जर्नी वही की वही है, किलोमीटर्स उतने के उतने हैं. उसको एंजॉय करेंगे ना, आई विल, यू विल फील चेरिश, यू विल फील फुलफिल्ड. द वर्ड फुलफिलमेंट, इसका मीनिंग जरूर देखना, और अपनी जिंदगी के अंदर एक्साइटमेंट बिल्ड करनी हो तो फुलफिलमेंट लाना शुरू करो. यू विल फील गुड अबाउट इट, एंड वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, एक्सपैंड योर सर्कल ऑफ टॉलरेंस, वेरी इंपॉर्टेंट. अनदर वेरी वेरी इंपॉर्टेंट पॉइंट, इस वक्त ना आई हैव सीन किड्स, children, students, you know, they have lost their tolerance to a great extent. वो भूल जाते हैं कि वो किससे बात कर रहे हैं, क्या बात कर रहे हैं, कैसे words use कर रहे हैं. आपको मैं all, एक चीज हमेशा ध्यान रखना कि जितना ना, जितना आप एक gratitude के साथ, एक humbleness के साथ चलोगे, एक patience के साथ life को आगे लेके चलोगे, you will find greatness in your life. You will find wonderful things happening in your life. अगर ये आप अपने circle of tolerance को expand करो, यानी कि अपने अंदर शांति लाओ, patience लाओ, अब ये योगा करके लाओ, meditation करके लाओ, जैसे मर्जी लाओ, but अपने अंदर शांति लाओ. आपने बहुत बड़ा कुछ नहीं अभी तक अचीव किया है, बहुत बड़ी जिंदगी अभी बाकी है. अगर आप इसी तरीके से चलते रहे तो क्या एक्टिवेट होगा, मैं आपको बता देता हूं. अगर आप लिखना चाहें तो लिख सकते हैं, रेटिकुलर एक्टिवेटिंग सिस्टम. अगर आप इस तरीके की हरकतें, इस तरीके की एक्शंस, एक्टिविटीज करते रहे जहां आपका सर्कल ऑफ टॉलरेंस कम है, क्या होगा आपकी लाइफ के अंदर, आपकी लाइफ के अंदर लिजर्ड बिहेवियर ज्यादा रहेगा. एंड व्हाट इज दैट लिजर्ड बिहेवियर या रेप्टिलियन बिहेवियर, इज यू विल रिएक्ट टू मोस्ट ऑफ द सिचुएशंस. और ये क्या होता है, ये इसका बुनियाद कहां से शुरू हुआ, इसका बुनियाद शायद रामायण अगर सबने देखी है तो अंत में यही बताया गया कि विनाश काल विपरीत बुद्धि, विनाश काल के वक्त बुद्धि विपरीत हो जाती है. क्यों हो जाती है बुद्धि, बिकॉज लिजर्ड बिहेवियर, अगर रेप्टिलियन ब्रेन हमारा एक्टिवेट हो जाता है तो वो हमें कॉग्निटिवली और इमोशनली दोनों तरीके से परफेक्टली काम करने नहीं देता. इसीलिए हमारी लाइफ में रिग्रेट्स हैं, इसीलिए हमारी लाइफ में गिल्ट फैक्टर है. आप में से कितने ऐसे लोग हैं जिन्होंने आज भी, अगर आपकी हर एक की लाइफ में गिल्ट है, गिल्ट किस चीज का है, शायद मैं उस दिन पापा के साथ या मम्मी के साथ, वो शायद मुझे उस तरीके से बात नहीं करनी चाहिए थी, शायद मुझे टीचर को इस तरीके से नहीं बोलना चाहिए था, शायद जब मेरी गाड़ी में किसी ने गाड़ी ठोक दी, मेरी बाइक में किसी ने मेरी बाइक को हिट कर दिया और वो जो मैंने किया वो नहीं करना चाहिए था. वो एक्शन होने के बाद जब मैं पछतावा करता हूं ना, वो क्यों होता है, क्योंकि उस टाइम एजेंट काम कर रहा होता, मेरा रेप्टिलियन ब्रेन काम कर रहा होता, और जब मेरा रेप्टिलियन काम करता है तो मेरे कॉग्निटिव और लिम्बिक, यानी कि इंटेलिजेंट और इमोशनल ब्रेन अच्छे से परफॉर्म नहीं कर पाते. सो इसलिए आप सभी के लिए क्या जरूरी है, अपना सर्कल ऑफ टॉलरेंस को एक्सपैंड करना, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट. अदरवाइज रेप्टिलियन ब्रेन एक्टिवेट रहेगा और आपकी जिंदगी के अंदर गिल्ट बढ़ता चला जाएगा. और आपके साथ एक स्टेटमेंट, विनाश काल विपरीत बुद्धि, सही सच होती हुई आपको खुद दिख रही होगी कि आप करना तो अच्छा चाह रहे हो बट शायद हो नहीं रहा है. रावण भी किसी का बुरा नहीं करना चाहता था,
लेकिन विनाशकाले विपरीत बुद्धि. Neither he was able to act intelligently at that time nor emotionally, and his ego, his small circle of tolerance created what we know today. So coming to the end of this presentation now, I want to give this last lines to everyone. Always remember, you are not an accident. Aap log koi accident ka product nahi ho. कि दो गाड़ियों की टक्कर हुई और आप पैदा हो गए. यू आर नॉट मास प्रोड्यूस. आप किसी फैक्ट्री के अंदर मास प्रोडक्शन का प्रोडक्ट नहीं हो. यू आर नॉट एन असेंबली लाइन प्रोडक्ट. यू आर डेलिबरेटली प्लान्ड, स्पेशली गिफ्टेड, लविंगली पोजिशनड ऑन द अर्थ बाय द मास्टर क्राफ्टमैन. ऑलवेज रिमेंबर माई डियर फ्रेंड, ऑलवेज रिमेंबर, यू आर नॉट एन एक्सीडेंट, यू आर नॉट मास प्रोड्यूस्ड, यू आर नॉट एन असेंबली लाइन प्रोडक्ट, यू आर डेलिबरेटली प्लान्ड, स्पेशली गिफ्टेड, लविंगली पोजिशन ऑन द अर्थ बाय द मास्टर क्राफ्ट मैन. हमेशा याद रखना एक चीज, हमेशा, कि जब भी जीवन में, एंड दिस इज ऑल्सो अ गिफ्टेड स्टेटमेंट बाय माई गुरु, ही सेड कि अंशुल, जब भी जीवन में ऐसा लगे कि चीजें गलत हो रही हैं, चीजें सही नहीं हो रही हैं, और अच्छा करने का मन है पर नहीं हो पा रहा है, आपसे अपने ऊपर कंट्रोल नहीं हो पा रहा है, आप गलत डायरेक्शन में जाने जा रहे हो, या आप नेगेटिव फील कर रहे हो या फेलियर फील कर रहे हो, एक चीज हमेशा याद रखना कि उस वक्त अपने आप से सिर्फ एक सवाल पूछना, क्या ये रीजंस और एक्सक्यूजेस अपनी मां के साथ, अपनी मम्मी की आंखों में आंखें मिलाकर दे सकते हो? क्या उस औरत के पास जाकर अब उनकी आंखों में आंखें मिलाकर यह बोल सकते हो कि जिस बच्चे को आपने 9 महीने पेट में रखा, जिस बच्चे के लिए आपने इतने सेक्रीफाइसेस किए, जिस बच्चे के लिए आपने इतना सहा, चैंपियन को पैदा करने के लिए आपने सब किया, आप चैंपियन जिंदगी की छोटी छोटी दिक्कतों से परेशान हो रहा है. आज वो चैंपियन अपने रेप्टिलियन ब्रेन पे कंट्रोल नहीं कर पा रहा है. आज वो चैंपियन शायद अपनी कम्युनिकेशन पे कंट्रोल नहीं कर पा रहा है. आज वो चैंपियन अपने लिए ब्लूप्रिंट नहीं क्रिएट कर पा रहा है. आज वो चैंपियन अपने लिए एक डायरेक्शन नहीं खोज पा रहा है. आज वो चैंपियन वो नहीं कर पा रहा है जो एक चैंपियन करता है. आपको आपके जीवन के सारे जवाब मिल जाएंगे अगर आप अपनी मम्मी की आंखों में आंखें डालकर, उस औरत की, उस महाशक्ति की आंखों में आंखें डालकर ये सब बोल पाओगे ना, तो आपको आपके आंखों के, आपको उस बोलने से पहले ही उन चीजों के जवाब मिल जाएंगे. एंड यू विल अंडरस्टैंड द पावर विद इन यू एंड यू विल क्राफ्ट योर डेस्टिनी. माई विशेस फॉर ऑल ऑफ यू, एंड आई वॉन्ट टू टेल यू दैट यू आर वेरी वेरी ऑसम. यू आर वेरी वेरी ऑसम. I want to tell you, and my wishes is, design a movie of your life worth watching. ऐसी movie बनाओ जिसको बैठकर जब भी बोलो, जैसे आज मैं फक्र के साथ, आज मैं एक proud के साथ अपनी एक college degree, college की एक journey को मैं शायद एक कुछ बातों में explain कर पाया. Create a movie, design a movie, life worth watching. Create empowering beliefs. Remember, the power of choice is always there to take you out of any situation. Always remember this. So this is how this is the power right now with all of you. And I really want to tell you that I wanted to give you a lot of information, but I want all of you to first implement things. Be connected. These are all my social media handles where you can get in touch with me. You can get daily dose of motivation, daily dose of learnings, and you can be a part of various learnings and free on global on noble initiatives which I do. But I don't want to give you a lot of knowledge gyan today. I want you to take whatever I've shared today and just take actions. Unless you take right actions, you will create your blueprint. You are not going to have the life you always desire and deserve. So my dear friends, create the life you desire and deserve, because we have got this life for once. And I really want to thank my teachers once again. I want to thank Vishal Ji. I want to thank Abhinav Juneja sir. I want to thank one very, very important pillar of my life, or I can say one of the wonderful teachers I have made in my life, Manoj Kumar sir. He's also there. I think I really, really feel gratitude today, and I really want to tell
on behalf of BMIT that, you know, if you really have a desire, if you really have a wonderful, passionate and burning desire within you, and you will follow this strong model logically, khali josh se nahi, hosh aur josh, dono ka combination lekar agar aap chalte hain, you will create the life you always desire and deserve. Thank you so much. Thank you. And now I'm open to question and answers. Thank you so much, sir. I would really like to say this session has given me goosebumps. So first of all, I have a question from you. Sir, in my entire life, from last 18 years, I have been full of confidence. But when I have entered the college life, there was always a question when I wanted to do something, whenever I thought I should do something, there was a question, what if? Though I had full confidence in myself, but this question has always pulled me back. What if? So how, yeah. Now, you know, the important part is what you put in the fill in the blanks after what if. So if I doubt myself and ask what if, there is one question you can ask yourself, what if I'm not able to do? And the second what if question comes, what if I'm able to do? So it matters. See, the same thing. Agar aap fir dekhen, wahi thought hai. What kind of thought you're giving in your mind that time? So if you're giving a positive thought, what if I'm able to do? Then you will thought about all the outcomes and positive things you will get as an, you know, as a result of what you will do. But what if I'm not able to do, you will give all the reasons and justification why you are not able to do this. And then slowly what happens is you start justifying each and every act. Next very important aspect. You are not, you know, confidence sometimes is shallow. Why I'm saying this? When I'm saying confidence is shallow, what I mean, I have a confidence because I think I'm born in such a great family where my parents have given me that confidence. I am born in such an environment and society which has given me confidence. I'm surrounded by certain friends which have given me confidence. But when it comes to taking decisions for life, it requires right knowledge and right skills. So if your confidence gets support of right knowledge and right skills and right attitude, knowledge, skills, and attitude, three important elements. If that gets supported with your confidence, you will create miracles, or else you will be always be with what if. Thank you, sir. I hope I'm able to answer your question. Yes, sir. Thank you so much, sir. Well, right now we have a lot of questions in the chat box. We will try to take up the queries one by one. So first of all, I would like to ask Muskan, student BMIET, to please put up your question. Good afternoon, sir. My name is Muskan and I am fourth year BTech computer science student. So the today's session was very inspiring and I thank you and our faculty members to conduct this. So sir, my question was, simply saying and actually implementing things are quite different. So how can we overcome this gap? And you know what? Thank you for asking me this question. Ye sawal na, ye Muskan. Muskan, ye sawal aaj ka nahi hai. Ye sawal sadiyon se chalta aa raha hai. Aur ye har achiever ke saath. Ye sawal har achiever ke saath hai. Aur mere ko aaj bhi yaad hai. Yahi hostel mein, boys hostel se, main nikal kar kisi काम के लिए या प्रेजेंटेशन के लिए जाया करता था तो मेरे कुछ दोस्त मुझसे मजाक में बोला करते थे, लो चल पड़े दुनिया को, यू नो, राह दिखाने, लो चल पड़े ये करने. सो सी सिचुएशन इज, ये करता कौन है? करता वो है जिसके पास एक नियत होती है, करता वो है जिसके पास एक बर्निंग डिजायर होती है, करता वो है जो खोज में निकलता है अपने आप के लिए. अभी I don't want to impress people on, you know, my complete social media is handled by a team because main na sachi, honestly, I can tell you, main kai bar wo shayad wo cheeze ya ye show off ki zindagi ya ye sab cheeze main khud se hu hi nahi waisa, na hi main kar pata hu kai bar acche tarike se. So actions kaun le pata hai? Jiske paas ek burning desire hai.
And why I'm saying this, I hope you remember I gave that example from Delhi to Chandigarh. Yes, sir, I remember that. What made the difference? अगर आपका भाई है अंशुल डिंगरा और अंशुल डिंगरा चंडीगढ़ में एडमिट है तो आप क्यों जाओगे, क्यों लोगों के हाथ पांव जोड़ोगे, क्यों आप रास्ते ढूंढोगे? क्योंकि पर्पस बदल गया है, क्योंकि इंटेंशंस बदल गई हैं, क्योंकि रीजन बदल गया है। जब तक हमारी जीवन के अंदर ये स्ट्रॉन्ग एलिमेंट्स रहेंगे तब तक आप एक्शंस लोगे। और ये एक दुनिया है, ये एक कम्युनिटी है, ये एक जोन है जो लोग ऐसा बोलते हैं कि कहना आसान होता है करना मुश्किल। और मैं आपको इसलिए आज कॉन्फिडेंटली कह चुका हूं, कह सकता हूं, क्योंकि मैं दोनों जगह के साथ रिलेट कर पा रहा हूं। जब मैं आपकी जगह पे था, जब मैं स्टूडेंट था, तब लोग मुझे ये बोला करते थे और आज भी लोग यही बोलते हैं। अच्छा, आई टेल यू वन फैक्ट। इस 100 दिनों के अंदर, ऑफिशियली आई एम अनाउंसिंग, इन 100 दिनों के अंदर जब लोगों के पास बिजनेस के चैलेंजेस थे, बहुत कुछ सारी चीजें गलत चल रही थी, शायद पॉसिबिलिटी थी, you know, one of my business where I was I'm a partner and I'm an executive director, we completely transformed the whole business into an online business in less than 7 days, and in last 90 days we are able to do a business of 22 lakh rupees without, you know, acha ab kya hota, are sir kehna aasan hai sir, 7 din mein kaise ho sakta hai sir business online, are sir ye wale log bhi mere saath hain. Just a strong mindset. Yes, because I told you once again, thought se kya hoga? Emotions. Emotions se kya hoga? Reason. Reason se kya milega? Actions. Actions consistently liye jayenge jab ek single direction mein, to kya milega? Destiny. This is how it is going to transform. So believe in yourself. Don't prove to anyone. You have to prove it to yourself and take actions. करेक्ट, सुबह होगी मुस्कान, ऑलवेज रिमेंबर, सुबह होगी शाम होगी जिंदगी यूं ही तमाम होगी, सुबह होगी शाम होगी जिंदगी यूं ही तमाम होगी, कुछ लोग मिलेंगे आपको जिंदगी में जिन्हें हर मोड़ पे सलाम होगी। सो ग्रेट ऑफ यू, ओके, आई एम फुल ऑफ कॉन्फिडेंस, आई एम फीलिंग वेरी इंस्पायर्ड, थैंक यू सो मच, थैंक यू सो मच, थैंक यू, थैंक यू। नेक्स्ट क्वेश्चन, Anshul, I think the host, she has some connection issues. Anyways, I'm going to ask the next question. I think next we have Sonali Jain. Sonali, you can hear me? Yes, over sir. To you. Good morning, sir. Good morning, sir. Sir, my name is Sonali. I'm pursuing BTech CSE final year. I also plan to do MBA afterwards. So my question to you is that what can be done to ensure that we remain focused even in these difficult times? Mm-hmm. Like my concentration span nowadays may be a week or so, but there's so many distractions right now because you are ultimately free. So how can we maintain our concentration towards our goal? Okay, that's a wonderful question. And thank you, sir. And I, you know, I hope if I give a very honest answer, you will accept it. Yes, sir. In my own honest way. So my answer to you is, and to most of the people, the most of the students who are facing this challenge of distraction, I want to just tell you one thing, and I want you to promise me one thing, that you will start or you will stop treating your brain as a dustbin. You will stop treating your brain, this gracious, this precious gift of God, as a dustbin. Why I'm saying this? I'm using a very harsh word and in harsh tone. Why I'm using this? Because, you know, आज ना आज पूरा वर्ल्ड, शायद आप लोग आज स्टूडेंट्स का एक, मैंने मैं अपने एक एक्सपीरियंस से बोलता हूँ, आज ना शायद हम लोग बहुत सारे अच्छे क्वालिटी के रिसर्च पेपर या जर्नल नहीं पढ़ते हैं। अगर आप पढ़ेंगे तो आप देखेंगे इस वक्त पूरे वर्ल्ड की नजर इंडिया के ऊपर है। We are going to be the youngest capital in the world. We have such a human, wonderful human resource and potential. But where is our potential? Our potential is lost in Instagram. Our potential is lost on Facebook. Our potential is lost on various other platforms. And they're trying to show off to the world who they are not. And by doing all that activity, by using the WhatsApp every single minute, what we are doing, we are treating our mind as a dustbin. Or dustbin mein agar kooda zyada din rehta hai to kya nikalta hai?
I guess. आप समझदार हो, समझ गए सब कुछ. सो पॉइंट क्या है, डिस्ट्रैक्शन कब आती है, जब मैं अलाउ करता हूँ. पावर ऑफ चॉइस किसके हाथ में है? बट सर नाउडेज इट इज नॉट कंप्लीटली पॉसिबल टू रिमूव सोशल मीडिया आउट ऑफ योर लाइफ. हु सेड दैट? सर इट कैन बी डन टू एन एक्सटेंट, बट लाइक फॉर एग्जांपल यू सेड दैट यू टर्न्ड योर बिजनेस इनटू ऑनलाइन थिंग, सो वी नीड अल्टीमेटली ऑनलाइन सपोर्ट ना. सो दैट वाज माय बिजनेस. Right now, it's the question of my foundation. Or Ajbi, I'm honestly tell you, if I could show you later, I have a chart in my office where every morning, it's a habit and a ritual. Every morning, 5:30 to 7:30, 2 hours I study every single morning where I don't check anything. पहला life के अंदर अगर देखो अगर Robin Sharma की 5 a.m. book कितनी popular क्यों हुई? There are certain habits and rituals which is required in life. हमारी life किससे शुरू होती है? Phone के WhatsApp status से या Facebook के notification से? How? See, सबसे पहले क्या गया दिमाग में? वो ही एक thought पकड़ लो. Thought क्या रहा ना? वो thought negative था कि positive था? वो जैसा भी था, पर उस thought की वजह से क्या हुआ? आप एक emotion के साथ relate हो गए. Yes, किसी ने post पे click किया, नहीं किया, एक WhatsApp आया, कुछ भी हुआ. आपका सुबह का जो पहला 3 घंटे हैं, first 3 hours of your day, if that is not productive, you know one thing I have told every business owner I have worked with, जितने भी businessmen के साथ मैंने काम किया ना, उनको एक चीज मैंने बहुत strongly जो सिखा पाया वो क्या था? पहला 3 घंटा money making activity करनी है, उसके बाद समाज सेवा करो. 3 घंटे पहले पैसा कमाओ. This very very important. So right now, what is more important for all of you? Study for 3 hours, for first 3 hours of your day, treat your mind in the beautiful way. Chahe gana suno, chahe book read karo, chahe yoga karo, chahe meditation karo, chahe exercise karo. Social media ban hai pehle 3 ghante zindagi ke. Agar wo aap kar paate ho, I study every single day. If you want to, you know, all these books, see, this is a new version of something I'm reading right now. Correct, these are my notes. ये सब बुकलेट्स पढ़ पढ़ के ऐसे नोट्स ये सब बनना शुरू होता है. और ये ना बने और मैं अपडेटेड नहीं रहूंगा तो मैं मार्केट में ऑब्सोलीट हो जाऊंगा ना. Yes, sir, so, सोनाली दिस इज हाँ. सो माय पॉइंट इज ये किसी के लिए नहीं करना, ये आपने अपने लिए करना है. Yes, sir. अच्छा देखो ये थॉट किसका है कि हम टोटली इलिमिनेट नहीं कर सकते, ये थॉट किसका है? ये भी मेरा ही थॉट है. नाउ विद दिस थॉट व्हाट इज गोइंग टू हैपन, यू विल मेक अ चॉइस. And the choice will define your future. Results. Simple है. ये मैं आपको इसलिए बोल रहा हूं क्योंकि मैंने खुद अपनी लाइफ में इंप्लीमेंट किया. Okay, sir. आपको शायद देखिए मेरी लाइफ कैसे शुरू होती है, मैं आपको एक हल्का सा एग्जाम्पल देता हूं. 9:30 to 12:30 एवरी डे इन माई लाइफ आई एम सराउंडेड बाई चैलेंजेस, क्योंकि 9:30 पे मेरे क्लाइंट्स के फोन्स, चैलेंजेस, ईमेल्स, आज ये नहीं हुआ, आज वो नहीं हुआ, आज ये नहीं हो पाया, ये नहीं हो पाया, ये नई चीज, वो पुरानी चीज, ये सब चीजें फ्रॉम 9:30 to 12:30. और सबको पता है कि अंशुल डिंगरा 8:30 बजे रिप्लाई नहीं करेगा क्योंकि ये उसका मी टाइम है. सो आई हैव नॉट गिवन परमिशन टू एक्सटर्नल सर्कमस्टांसेस टू बॉदर मी, इट्स माय लाइफ. सोशल मीडिया आज मतलब आज एक यूट्यूब चाहेगा कि मेरे को डिस्टर्ब करे? सो इट इज योर डिसीजन, इट इज योर लाइफ. डोंट गिव दीज एक्सप्लेनेशन दैट इट इज नॉट पॉसिबल. इट इज पॉसिबल, इट इज ऑल माय डिसीजन. वैरन बुफे नाम सुना है कभी जिंदगी में? द रिचेस्ट मैन इन द वर्ल्ड, वन ऑफ द टॉप 3 कह लो, वो ऊपर नीचे चलता रहता है. बट इज अ रिचेस्ट मैन, ही डजंट हैव अ मोबाइल फोन. Okay. He say with me, he doesn't have a mobile phone. Richest man ban gaya yaar. और मैं अपने घर में बैठकर अपने आप को, अपने दिमाग को डस्टबिन क्रिएट कर रहा हूं. कौन गलत है? मैं गलत. चेंज. ओके थैंक यू. थैंक यू. नेक्स्ट क्वेश्चन प्लीज. अंशुल आई हैव वन क्वेश्चन इन माय फेसबुक विंडो, प्लीज आस्क क्वेश्चन. Yes, sir, please. Some Gunjan Goyal, she wants to ask a question. She writes, if we want to say that, yes, I can do it,
and I will do it, but my mind is not letting me do it and it's holding me back. That leave it and let it move like it's moving. How can we help it? This is what she wants to ask. Yeah, so wonderful question, Gunjan, I must say. I want to again highlight the slide where I was sharing. Agar ye sari slides ko agar aap pakad lenge na aur ek element ko samajhna shuru kar denge, you will get all your answers. Now I want to tell you how it happens. So by saying I can do it, it will give you a confidence. The confidence needs to be boosted by right knowledge, right skills and right attitude. For that, what you need right knowledge from right source. You need to have mentors in your life. Aur aaj sabse badi problem kya hai ki guru ko guru nahi mante. ये बहुत बड़ा चैलेंज है आजकल ये. और ये प्रॉब्लम कहां आता है? ये प्रॉब्लम आज मुझे उनके साथ भी फेस होता है जिन जो बिजनेस हेड्स हैं एक ऑर्गेनाइजेशन के. जब मैं उनको ट्रेन करने जाता हूं तो कई बार इस तरीके के एटीट्यूड से वो बात करते हैं कि सर आप मुझे क्या सिखाओगे. सो ये जो चैलेंज है ना, ये यहीं से नींव बढ़ रही है. अगर आज हमारे पास आज के पास देखिए, सो वी हैव गॉट अ वंडरफुल चॉइस राइट नाउ ऑफ लर्निंग फ्रॉम द राइट पीपल इन आवर लाइफ from their experience. So very very important, first is a, agar aapne bola I can do it, confidence mil gaya. Confidence ke baad aap boost kar rahe ho us confidence ko apni right knowledge, right skills aur right attitude ke sath. Aur jab aap ye sare process ko sahi tarike se kar rahe ho aur aap nahi kar pate ho, wo tab hota hai jab aap blueprint create nahi karte ho. क्योंकि अगर आप ब्लूप्रिंट क्रिएट करते हो, इन बेस्ट ऑफ द साइकोलॉजी बुक्स इट इज स्टेटेड, इन बेस्ट ऑफ द एनएलपी बुक्स देयर इज अ स्टेटमेंट व्हिच सेज देयर इज नथिंग कॉल्ड फेलियर इन लाइफ, ईदर इट इज अ लर्निंग और अ फीडबैक, देयर इज नथिंग कॉल्ड फेलियर. सो इफ यू हैव अ ब्लूप्रिंट, एवरीथिंग इज अ लर्निंग और अ फीडबैक इन योर लाइफ, देयर इज नथिंग फेलियर. सो यू विल नेवर फेल, यू विल नेवर हैव दैट फीलिंग ऑफ फेलियर इन योर लाइफ एंड यू विल ऑलवेज शाइन because you have a blueprint. So bada important kya hai, wo blueprint hona, wo ek structure tarika banana, aur usko banane ke liye aapko khud ke andar jhaakna padega, because aap sabse bade resource ho, aap sabse bade asset ho apne liye aur apne life ki foundation ke liye. So Miss Goyal, I would love to interact with you in details. You can put any question if you want in future, but what is more important right now for you is to create a blueprint. Once you do that, your life is sorted. Thank you. Thank you, Anshul. There is one question in the chat box here on Zoom itself. So Mr. Pradeep Kumar, he wants to ask this question. Interesting one. He says that, my question is that, sir, I'm born in a village of Haryana and spent 13 years there with local language. How can I change my speech action? Pradeep ji, विलेज धनकोट, गुड़गांव से 8 किलोमीटर दूर गांव धनकोट, और मेरा गांव जाना जाता है इसलिए क्योंकि कौरवों और पांडवों ने मेरे गांव का दूध पिया, इसलिए शक्तिशाली बने थे. आप इतिहास चेक करना, विलेज धनकोट गुड़गांव. सो पहले आप शायद 13 साल गांव में रहे, मैं पहले 4 साल रहा, मेरी प्राथमिक शिक्षा गांव में हुई है. सो भाई साहब, मैं आपको हरियाणवी में ही समझाता हूं, कुछ नहीं रखा इन बातों में सोचने के लिए. एक आदमी एक गांव से निकलकर आज वर्ल्ड पे छा चुका है, और वो यही BMIT से पढ़ के गया है, और वो भी हरियाणा का ही है, और वो आपके सामने बैठा है, और आज हरियाणा के लोग पूरे दुनिया में छा रहे हैं, और आपका भाई जब ये कर सकता है तो आप भी कर सकते हो. करेक्ट. सो इट इज वेरी इंपॉर्टेंट टू बिलीव इन योर सेल्फ. मेरे शायद ही किसी खानदान में पता होगा किसी को कि ट्रेनिंग का प्रोफेशन क्या था. मुझे खुद नहीं पता था, मैं तो एक स्पीकर था, एक अच्छा स्पीकर था, एक वक्ता था जो अच्छा बोल सकता था, बट ये एक प्रोफेशन में कन्वर्ट होगा और आज दुनिया के अंदर एक अच्छे अच्छे ट्रेनर्स. अभी आई वॉन्ट टू टेल प्राउडली टू यू, इफ यू गो एंड सर्च समथिंग कॉल्ड रीबूट 2020 ऑनलाइन डॉट ऑनलाइन, अगर आप इसको सर्च करते हैं गूगल पे जाकर, रीबूट 2020, वर्ल्ड की बिगेस्ट कॉन्फ्रेंस ऑर्गेनाइज हुई थी ऑनलाइन, जहां लगभग 7,500 लोग एक टाइम पर व्यूअरशिप था और लोग देख रहे थे, एंड अमंग्स दैट 525 सर्टिफाइड पीपल अक्रॉस द ग्लोब, आपका ये हरियाणा का भाई उन 25 टॉप एक्सपर्ट में से चुना गया जिसने 2 स्लॉट्स पर पूरे वर्ल्ड में 23 कंट्रीज के अंदर रिप्रेजेंट किया अपने इंडिया को और एक अच्छा स्पीच दिया था. और ये अभी 15-20 दिन पुरानी बात मैं बता रहा हूं. सो माय डियर फ्रेंड, दिस फाउंडेशन इज हेयर,
और आज जो आपकी गांव की नींव है ना, और आज जो आज हमारी वो एक पकड़ है मजबूत धरती के साथ की, वो हमें और आगे लेके जाती है। इसलिए कभी भी उस चीज पे डाउट मत करना। और मेरे वंडरफुल क्वेश्चन, आई थिंक आई मस्ट से एट दिस स्टेज, यस वो डायलॉग रहेगा। और देखिए आज एक सबसे बड़ी एक ना आजकल सक्सेस स्टोरीज विजिबल बहुत है। आज कपिल शर्मा ने अंग्रेजी नहीं सीखी, उसके पास जो हुनर है ना उसने उसको पॉलिश किया और वो आगे बढ़ता चला गया, और आज भी उसको उस चीज पे प्राउड है। अगर अंग्रेजी नहीं आती, अक्षय कुमार को नहीं आती, बहुत सारे ऐसे सेलिब्रिटीज हैं जिनको शायद अंग्रेजी नहीं आती, और आज जो हम है, जो हमारी भाषा है, हम उसी पे कॉन्फिडेंट रहे और चलते रहे। मोटिव क्या है? नींव अच्छी होनी चाहिए। भाषा एक माध्यम है, लेकिन अगर नींव स्ट्रांग है माध्यम पे फर्क नहीं पड़ता। सो आई होप आई एम एबल टू आंसर यू मिस्टर प्रदीप कुमार। Yes, certainly, Anshul. The couple of students of our college, I think they have written a question on the Facebook window. The question is almost same. Both our students, Kushagra Sharma and Shraddha Avasthi, they want to ask that they you know, hear many motivated talks and webinars. Momentarily, they are motivated, but after some time, all gone. So, how to get connected and how to be motivated? This is what they want to ask. Okay, so सबसे पहली चीज मोटिवेशन क्या है यह समझना बड़ा जरूरी है। मोटिवेशन है धोखा। ओके, सो मोटिवेशन क्या है? धोखा। अभी मोटिवेशन धोखा क्यों है, और आई एम सेइंग दिस विद माय एक्सपीरियंस, धोखा इसलिए है क्योंकि शायद जो आपने बोला वो सही है कि बहुत सारी टॉक है, बहुत सारी बातचीत है, बट वो एक कंसिस्टेंसी में नहीं आ पाती, और हम शायद इस वक्त इंस्पायर हो जाएंगे लेकिन वो कंसिस्टेंस नहीं आ पाएगा, और शायद आज अच्छा लगेगा, दो दिन और अच्छा लगेगा, चार दिन बाद शायद हम भूल जाएंगे। इसीलिए अगर आप मेरी प्रेजेंटेशन को ध्यान से दोबारा से रिकॉल करें, मैंने मोटिवेशन नहीं दिया, मैंने आपको वो टूल्स देने की कोशिश करी, वो लॉजिक देने की कोशिश करी, जिन लॉजिक्स पे काम करके आप एक कंसिस्टेंट परफॉर्मर बन सकते हो। परफॉर्मर तो हम पैदा होते ही बन गए थे, हमारी मम्मी ने एक परफॉर्मर को ही जन्म दिया था, लेकिन कंसिस्टेंसी नहीं है इसीलिए शायद रिजल्ट्स नहीं है। और आज पूरी प्रेजेंटेशन, लाइक फॉर एग्जाम्पल वर्किंग ऑन योर थॉट प्रोसेस, जो आपकी लाइफ है ना, ये लाइफ हमारी जो लाइफ है प्रॉपर, हमारी लाइफ एक साइंस है, इसको समझना बड़ा जरूरी है। और सबसे बड़ी बुरी बात क्या है, सबसे बुरी बात क्या है पता है, कि जिस दिमाग के बलबूते पर हम इतने कॉन्फिडेंट हैं, जिस दिमाग के बलबूते पर हम आज अपने अंदर एक एरोगेंस, ईगो, एटीट्यूड, ये सब चीजें पैदा करते हैं, हमने कभी यही समझने की कोशिश नहीं करी कि इस दिमाग के पास पोटेंशियल कितना है, इस दिमाग को यूटिलाइज कैसे किया जाता है, इस दिमाग के पोटेंशियल को हार्नेस और नर्चर कैसे किया जाता है। शायद हम भूल गए ये सब करना, कभी हमने इसको कभी इंपॉर्टेंस दिया ही नहीं है। So, सबसे बड़ी इंपॉर्टेंट एलिमेंट क्या है? ब्लूप्रिंट क्रिएट करना, ये समझना कि लाइफ है क्या चीज, ये समझना गोल्स बनाए कैसे जाते हैं, टाइम मैनेज कैसे किया जाता है, टाइम को मैनेज करते वक्त अपनी प्लानिंग कैसे की जाती है, ये सारी की सारी चीजें समझना बड़ा जरूरी है। और आपकी उम्र में ये क्वेश्चन जायज भी है, लेकिन आज आपके पास जितना इजी एक्सेस टू नॉलेज है, इजी एक्सेस टू इंफॉर्मेशन है, शायद अभिनव सर या विशाल सर मेरी बात से एग्री करेंगे, जब शायद हम लोग उस फेज में थे, जब आपके फेज से निकल कर आ रहे थे, शायद इतना एक्सेस नहीं था। और मेरे से पीछे तो मैं जब अपने चाचा या जो मेरे छोटे चाचा हैं, जब मैं देखता था तो वो लोग गांव से आते थे, डिस्ट्रिक्ट लाइब्रेरी में सिफारिश लगा के दो किताब लेकर जाते थे, फिर बेचारे पढ़ते थे, फिर वापस दे के आते थे। एक वो वक्त था, और एक वक्त है जिसमें लोगों को इतना इंपेशेंस है कि गूगल पे सर्च किया तो उसने अगर फ्रैक्शन ऑफ सेकंड ज्यादा ले लिया तो हमें इंपेशेंस हो जाता है। तो पॉइंट क्या है, क्योंकि मैं इंपेशेंस हूं, क्योंकि मुझे बहुत फास्ट रिजल्ट्स चाहिए, इसीलिए मैं एक रेडीमेड सॉल्यूशन चाहता हूं। पर लाइफ में रेडीमेड सॉल्यूशन नहीं मिल सकता, और रेडीमेड जितना भी मिलता है वो कुछ ही टाइम के लिए सही रहता है, वरना वो अच्छा नहीं है। देयर इज नो अदर ऑल्टरनेटिव, you have to work on the foundation, you need to learn the master and master the art of living and planning and setting goals, creating times, wonderful leadership, creating a leader within you, ye sab cheeze aapko seekhni padengi, otherwise this is not going to work, otherwise aap chahe duniya bhar ke motivational talk sunte raho, koi farak nahi padega, isliye maine bola motivation ek pure dhokha hai। और वो क्यों धोखा है? क्योंकि जो श्रोता है, जो लिसनर है, वो एक्शंस लेने से कतराता है।
तो वो क्या चाहता है कि मुझे मिल सब कुछ जाए पर मुझे करना ना पड़े, लेकिन बिना करे कुछ भी नहीं होगा. सो वी नीड टू टेक एक्शंस, ओनली देन वी विल गेट इनटू रिजल्ट्स. सो इफ यू लर्न एंड टेक एक्शंस, दिस इज अ मोटिवेशन, दिस इज एन इंस्पिरेशन, एंड दिस इज अ गेम चेंजर फॉर यू. इफ नथिंग, ये एक डेढ़ घंटा सिर्फ बकवास था, थोड़े दिन के लिए अच्छा लगेगा और फिर आप भूल जाओगे. वेरी प्रैक्टिकल एंड राइट वर्ड टू पुट फॉर दिस. सर, any other question? Yes, sir. We have so many questions right now waiting for you. Okay. The other question is from Vaseem, student, BMIET. Good morning, sir. Good afternoon, sir. Sorry, sir. Good afternoon. Sir, I am a final year student in BMIET, pursuing BTech Computer Science. Sir, I am also further planning to join the army, sir, as an officer, sir. But I have a question, sir, that what are the key things that keep myself motivated when I'm in difficult times, sir? Okay. So ask yourself this question. Okay, now tell me, Vaseem. Yes, sir. What is that first word comes in your mind? मैं कुछ शब्द बोलूंगा और आप मेरे साथ उन शब्दों, जैसे मैं कोई वर्ड बोलूंगा, उस वर्ड को सुनने के बाद पहला वर्ड या पहला सेंटेंस जो आपके दिमाग में आता है, आप उसको रिपीट, आप वो बोलोगे. करेक्ट? ओके सर. ए फॉर सर, ए फॉर आर्मी. ए फॉर आर्मी, वंडरफुल. बी फॉर सर, बी फॉर बैट. ओके, नाउ आई विल आस्क द रियल क्वेश्चंस. If I say the word called self-made, what comes in your mind? Anybody from your family, friends, your social network, anybody, person or anything which comes in your mind, self-made? Sir, my father, I would say, sir. Why? Sir, because I've the stories that I have actually heard from my grandparents about him, that how he has actually achieved the things in his life, sir, I would say he has actually got the potential to be the self-made person, sir. Wonderful. Why do you think he was able to achieve? Sir, because the same thing, sir. My father was actually from a very below family background, sir. But he was the only one who took my family to a very great position that I am in now. And he actually is able to deliver the things that might have not been possible if he had not made that effort, sir. What three things made your father different from a regular father? Sir, patience, determination, and the courage, sir. What do you think what was motivating your father while he was doing everything? Sir, my father used to say that only thing that kept me motivated was, sir, my father is also in the army, sir. He's a Subedar Major. He's actually posted now in Kargil, sir, 14 Mount Division. Wonderful. Sir, but the only thing he used to say to me, sir, that the uniform actually always kept him motivating, sir. The determination to acquire that uniform was the only thing. So actually I try to follow those footsteps of my father, sir. The same thing. I had a very great desire to earn that uniform since I was 6 and 7 years old. I was old, sir. But the question remains the same, sir. What will keep myself motivated? Vaseem, yes, you gave me the answer. You gave me the answer. You know what? We don't have to look for answers around. You don't need Dr. Anshul Dhingra to give you the answer. You have the answer within you. You know the answer. Now I tell you the answer. What was there? What created the difference? First, motivation ke liye kya chahiye? Blueprint. Unke paas kya tha? Unhone shayad wo kamiyan dekhi jisko wo pura karna chahte the. Yes or no? Yes, sir. Shayad wo reasons mila na unko. Sabse pehla kya tha? Ek thought. Yes, sir. Thought se kya paida hua? Ek emotion. Emotion kyun tha? Kyunki shayad कुछ अभाव था, शायद कुछ कमियां थी जिसको पूरा करना था. और उस पूरा करने के लिए थर्ड थिंग क्या आता है इमोशंस के बाद? रीजन. रीजन कौन था? फैमिली. यस सर. रीजन कौन थे? आप लोग. रीजन कौन थे? शायद आपकी मदर, आपका ब्रदर, सिस्टर, या आप अगर अकेले हैं तो अकेले. उसके बाद उन्होंने क्या किया, क्या लिया उन्होंने? आर्मी ज्वाइन करने का एक्शन लिया. यस सर. और एक्शन के बाद उन्होंने वहां पर कंसिस्टेंटली आर्मी में काम किया, एक ही डायरेक्शन में काम किया, एक ही मोटिव के लिए काम किया, एक ही पर्पस के लिए काम किया, एक ही उद्देश्य मोटिव के लिए काम किया. और आज उन्होंने अपने लिए एक डेस्टिनी क्रिएट करी, उन्होंने वो रिजल्ट्स क्रिएट करे जिसकी वजह से वो आज एक डेस्टिनी की तरफ बढ़ रहे हैं. सो माय डियर फ्रेंड, व्हाट इज मिसिंग राइट नाउ इन योर लाइफ
फॉर मोटिवेशन इज अभी आपके पास क्या है, कॉन्फिडेंस है, और दूसरा क्या है, एक एक ना सक्सेस स्टोरी है अपने फादर की जिससे आप इंस्पायर हो रहे हो. Yes, sir. इन सारी बातों के पीछे ना एक लॉजिक निकालना है, इन सारी बातों के पीछे एक फ्रेमवर्क बनाना है जिस फ्रेमवर्क पे काम करना है. अच्छा, कभी भी, अब कभी भी, नाउ यू वॉन्ट टू गो इन टू द आर्मी, नाउ एक बेस्ट आर्मी पर्सन क्या हो, उसकी 10 स्किल सेट या 10 क्वालिटीज लिख लो. Sure. क्या लिखोगे, 10 स्किल सेट या 10 क्वालिटीज ऑफ अ बेस्ट आर्मी पर्सन यू वुड लव टू बी, करेक्ट? Sure. और फिर आप अपने अंदर देखो कि आपके पास कितनी है. अगर वो 10 में से आपके पास 2 हैं, तो वो जो 7 है ना, वो आपके लिए मोटिवेशन है, और वो आपको वो रीजंस देंगी बार बार, वो आपको वो इमोशन से कनेक्ट करेंगी बार बार, ताकि आप ये काम करो. और आपके लिए लाइफ में रोल मॉडल आपके फादर ऑलरेडी हैं. रीजन है, रीजन है यूनिफॉर्म, वन ऑफ द रीजन इज यूनिफॉर्म. सो मैं बोलने की कोशिश क्या कर रहा हूं, आंसर्स आपके पास हैं. मोटिवेशन ना कहीं बाहर मिलती नहीं है कि आप पैसे दो और ले आओ, कभी भी नहीं होगी. और कोई भी बंदा ना आपको मोटिवेशन का जवाब नहीं दे सकता. ये एक टाइम का एक टेम्पररी पुश है, एक टेम्पररी पुश खाली, एंड मोटिवेशन इज ऑलवेज टेम्पररी. तो इसीलिए ना कभी भी मोटिवेशन की जरूरत नहीं पड़ती, हमें इंस्पिरेशन की जरूरत पड़ती है, और इंस्पिरेशन आपके घर में है. जस्ट ट्राई. अभी क्या है ना, चाय आपने पिए, कभी चाय पिए, कॉफी पिए? पिए सर. कभी खुद बना के पिए? बनाइए सर. जब खुद बनाते हो तो उसको पीने में अलग मजा आता है कि नहीं आता? आता है सर. बिकॉज यू हैव गॉन थ्रू दैट प्रोसेस. आपने वो पेशेंस रखा जब तक पानी बॉयल हो रहा था, आपने वो पेशेंस रखा जब तक पत्ती बॉयल हो रही थी, आपने वो पेशेंस रखा कि ऐसे करेंगे, इतना डालूंगा, स्ट्रांग बनाऊंगा, हल्की बनाऊंगा, ये आपने पेशेंस रखा. यू फॉलोड अ प्रोसेस एंड यू गॉट द रिजल्ट. यस और नो सर? एंड व्हाई यू आर मोर सेटिस्फाइड ड्रिंकिंग दैट टी, बिकॉज यू खुद, आपने खुद बनाई है वो, आपने ना टाइम लगाया उसके ऊपर, आपने समझा पहले, सीखा और फिर किया. अभी क्या है, मैक्सिमम चीजें आपकी लाइफ में एक एक यू नो देयर इज अ बलून, इन्फ्लेटेड बलून ऑफ डिफरेंट थिंग्स, जहां मुझे लगता है, और दो वर्ड्स हैं, लिख लो, और आपकी लाइफ में डिफरेंस लाने के लिए ये दो ही वर्ड बहुत जरूरी हैं. देयर इज अ डिफरेंस बिटवीन द वर्ड कॉल्ड आई नो एंड देयर इज अ वर्ड कॉल्ड आई अंडरस्टैंड. आई नो मोस्ट ऑफ द थिंग्स इन माई लाइफ, बट आई रियली डोंट अंडरस्टैंड मोस्ट ऑफ द थिंग्स इन माई लाइफ. दिस इज अ स्टेटमेंट. आज हमारा जो यूथ है ना, यूथ है जो हमारी कंट्री का, वो आई नो पे ही चल रहा है. दे बिलीव दे नो एवरीथिंग, दे आर द सुपर कंप्यूटर्स. सो नाउ व्हाट इज वेरी इंपॉर्टेंट फॉर यू, मोटिवेशन, डोंट गो फॉर मोटिवेशन, खत्म. वसीम, आपको मोटिवेशन नहीं चाहिए, आपको क्या चाहिए? नॉलेज सर. आपको चाहिए इंस्पिरेशन, इंस्पिरेशन के फादर. Yes, फादर जैसा बनने के लिए या बेस्ट बनने के लिए आपको चाहिए राइट नॉलेज, राइट स्किल्स और राइट एटीट्यूड. तीन दोस्त बनाने हैं आपको. कौन कौन? राइट एटीट्यूड, राइट नॉलेज एंड राइट इंस्पिरेशन. राइट नॉलेज, राइट स्किल्स एंड राइट एटीट्यूड. से राइट नॉलेज, राइट नॉलेज, राइट स्किल्स, राइट स्किल्स एंड राइट एटीट्यूड. राइट एटीट्यूड, नॉलेज, ज्ञान, स्किल्स, हुनर और एटीट्यूड, दृष्टिकोण. ये तीन चीजें सही कर लो अपने जीवन में, आपको कोई मोटिवेशन नहीं चाहिए. ये डिसाइड कर लो क्या करना है, उस यूनिफॉर्म के लिए नहीं, खाली उस यूनिफॉर्म में एक बेस्ट सोल्जर बनाने के लिए क्या करना है. आई एम गिविंग यू दिस क्वेश्चन नॉट फॉर द यूनिफॉर्म, बट टू क्रिएट द बेस्ट सोल्जर इन दैट यूनिफॉर्म. व्हाट यू नीड टू डू, जस्ट राइट डाउन एंड स्टार्ट वर्किंग फॉर दैट. यू डोंट नीड एनी मोटिवेशन माय डियर फ्रेंड, यू हैव अ मोटिवेशन इन योर फैमिली. राइट सर. ठीक है, तो जो आपके पास है रिसोर्सफुलनेस, जो आपके पास है उस पे प्राउड फील करो और आगे बढ़ो. ओके सर. आई होप आई एम एबल टू आंसर. थैंक यू सर. थैंक यू सर. अनदर क्वेश्चन इज फ्रॉम नवतेज, स्टूडेंट बीएमआईईटी. गुड आफ्टरनून सर, दिस इज गुड आफ्टरनून. आई एम अ फाइनल ईयर स्टूडेंट एट कंप्यूटर साइंस एट बीएमआईटी. So my question is that being an undergraduate student and I'm about to go to the professional world within a year. So how am I supposed to see the world, like the professional world? How am I cope up if it gets tougher? Like, will it remain the same as it was before pandemic, or will it change, or will it get tougher? So if
So how am I supposed to cope up with this? Okay. So change is equal to growth. Change is equal to grief. Yaad hai slide? Yes, sir. Okay. So now, first thing, what you need is very, very important. Yes, there is a lot of turmoil going on in the corporate organization. There are various organization jinke liye ye ek opportunity ka time hai. Unko bahut opportunities mil rahi hai is waqt aur shayad wo us opportunities ko grab kar rahe hain, grow kar rahe hain. But bahut sari aisi organizations hain jinke sath challenges chal rahe hain. Aur न्यू नॉर्मल आने वाला न्यू नॉर्मल इंडिया के लिए कैसा होगा ये शायद प्रिडिक्ट कर पाना अभी उतना इजी नहीं है बट व्हाट फ्यू थिंग्स यू कैन डू राइट नाउ एंड एनी टाइम व्हेन यू प्रिपेयर फॉर अ प्रोफेशनल वर्ल्ड फर्स्ट यू नीड टू हैव अ राइट माइंडसेट ओके यू नीड टू हैव अ राइट माइंडसेट व्हाट माइंडसेट दैट आई डोंट हैव टू प्रूव मायसेल्फ आई हैव टू गो एंड लर्न द सिस्टम फर्स्ट And then become the master of the system. Okay. सबसे बड़ी गलती जो हम कई बार करते हैं हम सिस्टम में जाकर उस सिस्टम के अंदर बदलाव लाने की कोशिश करते हैं वी वॉन्ट टू ड्राइव द सिस्टम्स इन आर ओन वे वी कैनॉट ड्राइव सिस्टम्स वॉट वी कैन डू फर्स्ट वी नीड टू लर्न विद पेशेंस सो वहां जाकर अपनी जगह बनाओ सिस्टम को समझो प्रोसेसेस को समझो ऑर्गेनाइजेशंस चलती कैसे हैं इनको समझो आप अपने रोल को समझो आप अपने रोल की इंपॉर्टेंस को समझो आप क्या कंट्रीब्यूशन दे पा रहे हो आप उसको समझो ये सारी चीजें समझने के बाद धीरे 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 बिकम द मास्टर ऑफ द ट्रेड एंड आई वॉन्ट टू टेल एवरीबडी राइट नाउ हु इज इन फाइनल ईयर इफ यू आर गोइंग एंड नाउ प्लानिंग फॉर अ प्रोफेशनल करियर एंड गोइंग इन टू द प्रोफेशनल वर्ल्ड One suggestion which I want to give it to everyone, Navtesh, this is for you as well. Okay, sir. Become irreplaceable as soon as possible. Repeat with me. Become irreplaceable as soon as possible. चाहे वो 2 साल लगे 3 साल लगे मैंने जहां जहां काम किया ऐसे काम किया कि मुझे रिप्लेस करते वक्त उनको दिक्कत होनी चाहिए Domination, right, sir? Yes, always. करो तो ऐसे करो वरना अगर आप रिप्लेसेबल हो आज किसकी नौकरी गई है बहुत सारे ऐसे लोग जिनकी नौकरी गई वो शायद मैं किसी के लिए गलत नहीं बोल रहा हूं कुछ हालात थे बट जनरली कब नौकरी से लोग निकाले जाते हैं जब वो रिप्लेसेबल होते हैं जब वो स्किल सेट और वो कॉन्ट्रीब्यूशन वो वैल्यूज ऑर्गेनाइजेशन के लिए नहीं ला पाते जहां से जहां ऑर्गेनाइजेशन को उनकी बहुत बड़ी वैल्यू समझ में आती है एंड देयर आर पीपल हु आर इररिप्लेसेबल So one more element. जब भी आप professional world के लिए तैयार करो always go with the mindset of a contributor, not a taker. With the mindset of a giver. Corporate के अंदर initially, professional world के अंदर it works on a giver's gain philosophy. What it works on? Giver's gain philosophy. जो देता है पहले उसको बाद में मिलता भी है As you sow, so shall you reap. जैसा बोओगे वैसा काटोगे पर जाओ इस नियत से नहीं कि मुझे तनख्वाह क्या मिलेगी मुझे सर्विसेज क्या मिलेंगी मुझे ये क्या मिलेगा पर्क्स क्या मिलेगा ये सब छोड़ दो दिमाग से पहले जाओ और ये सोचो कि आप कंट्रीब्यूट क्या कर सकते हो उस सिस्टम को समझो सिस्टम के मास्टर बनो और इररिप्लेसेबल बनो और हमेशा ध्यान रखो कि आप कंट्रीब्यूट कैसे कर सकते हो अगर इन 4 एलिमेंट्स पे आपने फोकस किया और पैरेलली अपने नॉलेज स्किल और एटीट्यूड यानी कि 7 एलिमेंट्स इन 7 एलिमेंट्स के साथ मिलकर अगर आपने काम करना शुरू किया योर प्रोफेशनल जर्नी विल बी एज स्मूथ एज पॉसिबल अदरवाइज व्हाट इट विल लुक लाइक अगर ये नहीं होगा तो हिट एंड ट्रायल्स क्या होगा हिट एंड ट्रायल्स बस जुगाड़ होगा आज करके देखते हैं फिर मैं किसी वहां पर अपना कोई रिश्तेदार ढूंढने की कोशिश करूंगा फिर उससे समझूंगा फिर वो मुझे 4 ट्रिक सिखाएगा वो 4 ट्रिक सिखाऊंगा फिर मैं एक ग्रुप बना लूंगा फिर मैं जो ग्रुप कर रहा होगा फिर मैं वो करना शुरू कर दूंगा होगा क्या कि मैं एक भेड़ चाल का हिस्सा बन जाऊंगा और मैं वो नहीं कर पाऊंगा जो मैं करने गया था yes, sir. और जब भी आप भेड़ चाल का हिस्सा बनते हो आप कभी भी डोमिनेंस की तरफ नहीं जा पाते हो आप कभी भी इररिप्लेसेबल नहीं बन पाते हो क्योंकि आप सबका सोचने शुरू कर देते हो सो लोगों की मदद जरूर करनी है बट आपको अपना उद्देश्य ध्यान होना चाहिए द गोल इज योर्स
So for professional world, remember all these things and you will have a smoothless, hurdle free or hurdle less future. I hope I'm able to answer your question. Yes, I have one more question, sir. So, please. In your slides, you have said that if you don't know the enemy, then what am I supposed to do if I don't know the enemy? Be prepared. Be prepared. Always. Dekho, situations aaj na, aaj hame is corona ne kya sikhaya? Ye samajhna bada zaruri hai. Aaj hame corona ke is pandemic ke impact ne hame ye sikhaya ki Wuhan jaise chote se shahar में की गई एक एक्टिविटी ने पूरे वर्ल्ड को स्टैंड स्टिल कर दिया. Yes, sir. इसका मतलब है कि हम इतने वल्नरेबल वर्ल्ड में जी रहे हैं जहां पूरे वर्ल्ड में कहीं भी एक छोटी सी एक्टिविटी हो और पूरा वर्ल्ड और इकोनॉमी स्टैंड स्टिल पे आ सकती है. Exactly. तो जब हम इतने वल्नरेबल वर्ल्ड में जी रहे हैं तो हमें सिर्फ एक ही काम करना है, अपने आप को इतना मजबूत रखना है कि मेरी जड़ें कोई ना हिला सके. करेक्ट. Okay. All yes, the businessmen right now, major professionals, what they are dying to do? Achha, investment pe. Aaj tak aapne kabhi investment ki hai? Not till now, sir. Pata aapko ki 500,000 rupees se bhi investment shuru ho sakti hai har mahine ki? Yes, sir. Karni zaruri hai. Okay. Aapko main ye isliye bol raha hu because I have given this suggestion to many people. Agar aap khali ho, aapke paas ek hunar hai, time nikalo, do bachcho ko tuition hi padha do. Okay. Paisa kamao. No worry about this. ये हमारे हिंदुस्तान में एक बहुत बड़ा dichotomy है या एक breaking mind, limited belief और mindset है कि बच्चों से पैसा नहीं कमाना चाहिए, एक वक्त आता है तब कमाना है पैसा, कमाओ, ये वक्त है, ये opportunity है, दो बच्चों को, अच्छे काम करो, गलत तरीके से नहीं कमाना, पर कमाओ और invest करो, क्योंकि आने वाला future क्या होगा आपको नहीं पता, but आज आपके पास saving है, तभी आप घर चला पाओगे. आज हमें कोरोना ने क्या सिखाया है कि हमें सेल्फ रिलायबल बनना है, हमें अपनी नींव को मजबूत करना है, हमें अपने हुनर को मजबूत करना है, हमें स्किल सेट को मजबूत करना है. अगर आज मेरे पास हुनर है ना तो शायद नवतेश, अगर आज आप आपकी आपकी ब्रांच कौन सी थी, कौन सी है? कंप्यूटर साइंस. अब एक सिंपल सी बात है, चाहे मैं बहुत एक वेग आइडिया ले रहा हूं पर समझना, अगर आपको एक अच्छी सी नौकरी नहीं भी मिलती, मान लेते हैं आने वाला वक्त और डिफिकल्ट आ जाता है और कोरोना पैंडेमिक का ऐसा इंपैक्ट है कि नौकरियां है ही नहीं, कल को यार आप एक छोटा सा कंप्यूटर सेंटर तो खोल सकते हो जहां चार बच्चों को पढ़ा सकते हो. Yes, sir, for sure. So what I'm trying to say is, if we work on possibilities, if we think about possibilities and exploring things, और अगर आपके पास एक अच्छा हुनर है और आपने चार साल डिग्री में धिंग से, दिल से, शिद्दत से पढ़ाई करी है, तो आप ऑनलाइन जाके लोगों को पढ़ा सकते हो. Yes, sir. आप ऑनलाइन प्रोजेक्ट्स उठा सकते हो, आप अपवर्क पे अपना प्रोफाइल डाल के फ्रीलांसिंग के प्रोजेक्ट्स उठा सकते हो. बट अगर आपके पास स्किल नहीं है और आपने एक नौकरी पे डिपेंडेंसी कर ली है कि कल को नौकरी मिलेगी तो ही मेरा उद्धार हो सकता है, तो क्या होगा, कोई ना कोई कोरोना फिर आएगा और आपकी लाइफ को शेक करके चला जाएगा. सो व्हाट यू नीड राइट नाउ इज यू नीड टू वर्क ऑन योर नॉलेज एंड स्किल्स कंसिस्टेंटली. चाहे भगवान का नाम लो ना लो, चाहे रोटी खाओ ना खाओ, हर दिन नॉलेज और स्किल डेवलप करने के लिए कुछ ना कुछ एक्टिविटी करनी बहुत इंपॉर्टेंट है. ये नया नॉर्मल है इंडिया के लिए. अगर इंडिया के यूथ को अपनी जगह बनानी है वर्ल्ड अंदर, अगर अपने अपना एक फ्यूचर सिक्योर करना है, उसको पैसा कमाना सीखना पड़ेगा, उसको इन्वेस्टमेंट करना सीखना पड़ेगा, उसको हुनर सीखना पड़ेगा, उसको ज्ञान सीखना पड़ेगा. अगर वो ये नहीं सीखता और वो इसी अभी बनावटी दुनिया में, वर्ल्ड में जीता रहेगा, तो आने वाला वक्त उसके लिए बहुत डिफिकल्ट होने वाला है. आई होप आई एम एबल टू आंसर योर क्वेश्चन. एग्जैक्टली सर, थैंक यू सो मच. Wonderful. Any further question? The next question is from Samarth Ahuja, student BMIET. I request you to please put up your question. Good afternoon, sir. Sorry to interrupt, Anshul. Hope you are not running out of time. I mean, I think this is last question. Sir, all time for BMIET, sir. We can hear you the day long. You are really superb. Very good. No, thank you so much. Yes, Samarth. Good afternoon, sir. Good afternoon. I'm Ahuja, and I'm pursuing computer science from BMIET. My question is, sir, you had been alumni of our college. So what is the important factor that remains with you after so long? Like from your college memories, what is the important factor that remains with you? Kahan se shuru karun? Hostel se?
okay, what I learned, let's you know, aaj pehli baari opportunity mil rahi hai, toh, thank you Samarth for asking this question. I developed self-reliance, confidence on myself. You know, मैंने क्या क्या सीखा मैं आपको वो बताता हूं, एज एन एलुमनी और एज अ होस्टलर एज वेल. मैंने क्या सीखा वहां रहकर, मैंने सीखा लोगों के साथ कैसे रहना है, मैंने सीखा एडजस्टमेंट कैसे करना होता है, मैंने सीखा कि रात को अगर 3 बजे किसी की तबीयत खराब होती है तो किस तरीके से एक बाइक पे 3 लोग कंबल ओढ़कर हॉस्पिटल जा सकते हैं, करेक्ट. मैंने सीखा कि मेस में लोग साथ में बैठकर खाना कैसे खाते हैं, और अगर क्योंकि इतने लोग साथ खाना खा रहे हैं तो आपको पेशेंस रखना जरूरी है कि आपकी रोटी का टाइम आएगा और आपको उसी वक्त रोटी मिलती है. मैंने सीखा कि लेक्चर्स टाइम पे लगाने कैसे हैं, मैंने सीखा अपनी नींद को सेक्रीफाइस कैसे करना है. हमने आज शायद किसी कॉर्पोरेट ने टीम वर्क बाद में सिखाया था, हम 4 दोस्त जब बैठकर संडे के संडे कपड़े धोते थे तो एक साबुन लगाता था, एक मलता था, एक पानी में से निकालता था, एक निचोड़ता था और एक सुखने डालता था. ये टीम वर्क हमने तभी सीख लिया था जब शायद किसी कॉर्पोरेट की लैंग्वेज में हमने टीम वर्क की डेफिनेशन नहीं पढ़ी थी. आज शायद अभी आप लोगों के पास जितना एक्सेस है कंप्यूटर लैब्स का, I don't know much, but because of computer science students, but हमें 5 बजे ना नंबर लगाना पड़ता था वो मेडिकल रूम के पास, ताकि हमारे को 15 मिनट या आधे घंटे का स्लॉट मिल सके और हम इंटरनेट नाम की एक्सेस कर सके. यू नो, वी हैव लर्नड ऑल दैट पेशेंस एंड कोऑर्डिनेशन विद ईच अदर. तो एक दूसरे को ना कैंटीन ले जाके पटाना पड़ता था, ताकि कि भाई थोड़ी देर आज मुझे करने दियो, आज थोड़ा ज्यादा. You know, I have learned the basic values. That is why I am sharing all these things today. I have, Manoj sir ne, because he was my hostel warden at that time, I still remember. Manoj sir ne, Tapas Mandal sir ne, because they were with us most of the time, I think I have learned various valuable lessons from them. Verma sir ne, meri English improve kari hai. Honestly, I can say right now here. वर्मा सर ने बहुत मेरे को इम्प्रूवमेंट किया है मेरे लिए, मेरे लाइफ में. और अभिनव सर ने, विशाल सर ने, दे वर सीनियर एट दैट टाइम, आई थिंक दे हैव आल्सो, ऑल द सीनियर्स, आई थिंक अब भी अब क्या है ना, ये बॉन्डिंग इतनी स्ट्रांग है. आपको शायद एलुमिनी का पावर कब समझ में आएगा, आता है जब आप बाहर चले जाते हो. लास्ट ईयर आई वॉज इन US for my certifications and for my learning. And I was in a place called Fremont, jahan par ye Silicon Valley hai. I sirf Facebook pe status update kiya tha ki main yahan par hoon. I got 4 calls at that time. And evening, my dinner was sponsored by my seniors. I'm still connected with most of them. And they are like, we are supporting each other. Day before yesterday only, 2 din pehle, ek senior hai jo ek company ke is waqt head of channel sales hai, unhone mujhe LinkedIn pe connect kiya. So what I'm saying right now is, because we were able to maintain that relationship, we were able to support, and the best thing what we learned in the whole journey, apart from learning, dekho, knowledge, kitab, ye sab aap seekhte hi seekhte ho, ye to koi kehne ki baat hi nahi, it's a by default, when you are in the college, you will learn all these elements. But apart from that, if you are a keen observer, if you are a learner, if you really have that desire to learn, you will learn all these small and beautiful things. Kaise? और ये सब चीजों में अभी मैं, मतलब वो इसमें कुछ सेंसर्ड चीजें भी हैं जो शायद सीखी हैं बट नहीं बता सकते. बट पॉइंट क्या है, ऑल दीज थिंग्स आर अ ग्रेट लर्निंग, सीरियसली. क्योंकि 12th तक क्या था, 12th तक हम अपने घर में रहे, लाडो में पले, वी वर बॉर्न विद सिल्वर स्पून्स, यू नो, पैम्पर्ड बाय आवर पेरेंट्स एंड एवरीथिंग. बट एकदम से आपको अपने सारी चीजें मैनेज करनी है. आपको अगर कुछ खाने का मन है, आपको बाइक कैसे अरेंज करनी है किसी को, सेल्स, अच्छा सेल्स का पहला लेसन तो हमने कॉलेज में ही पढ़ लिया था कि बाइक कैसे मांगनी है किसी से, करेक्ट. अच्छा, उसकी बाइक में सिर्फ 20 रुपए का पेट्रोल डलवाना, क्योंकि उतना ही काम है अपने को, उससे ज्यादा काम भी नहीं है. आई थिंक इफ यू रिकॉल ना, ये सब बातें नहीं थी, इन सब बातों को अगर आप समझो तो इन सब के पीछे बहुत बड़ा मायना था. धीरे धीरे हर दिन ये सब चीजों के साथ हम मैच्योर हो रहे थे. उस टाइम मैं अपनी पर्सनल बात करूं तो मैं मैच्योर हो रहा था. हर दिन इन एक्सपीरियंसेस ने बाद में मुझे कितना हेल्प किया, कितना सपोर्ट किया.
मैं एक इनिशिएटिव का पार्ट बना था जब मैं कॉलेज टाइम पे, और मैं रात को कई बार 1:30-2:00 बजे आता था। मेरे दोस्त मेरे लिए खाना रखते थे, चाहे वो ठंडा था, बट वो मेरे लिए मेक श्योर, अच्छा अलाउड था कि नहीं था, शायद नहीं था, लेकिन किसी भी तरीके से उन्होंने मेरे लिए एक नया प्लेट, नया थाली, नया चम्मच खुद खरीद के लाए थे, और इसीलिए क्योंकि ये रात को लेट आता है और इसको खाना चाहिए। सो मेरा कुछ, सो ऑल दीज थिंग्स, यू नो, दोज लव, दोज बिलोंगिंगनेस, दोज ट्रू फ्रेंडशिप विच आई हैव अर्नड ड्यूरिंग दैट टाइम इज सिंपली रिमार्केबल एंड हैव रियली कॉन्ट्रीब्यूटेड इन हु आई एम टूडे। So I hope it's an endless story. If I say, agar canteen still is with Gaurav sir, Abhinav ji, ni mute pe. There's some other vendor now, but yes, okay. Gaurav is also in touch with us. So he's running a canteen in some other college. Wonderful. So Gaurav has a little Gaurav also has a great contribution in our life. Yes. And okay. I think there are student warden, Anshul. Oh, good sir. And I can coordinate each and every bit of it what you spoke. Yes. It is still happening actually. It still happens, sir. And I you know, those were certain wonderful time. और हम कभी कभार जब कोशिश करते हैं मिलते हैं। So Samarth, it's getting a little emotional now. Yes, but what I want to say is, you know, एक कहावत बोलता हूं, शायद आपको उससे रिलेट होगा। किसी ने चांद देखा और किसी ने कीचड़ देखा, किसी ने चांद देखा और किसी ने कीचड़ देखा, किसी ने चांद में भी दाग देखा और किसी ने कीचड़ में भी कमल देखा। इट्स हाउ यू सी थिंग्स, इट्स हाउ यू परसीव थिंग्स, इट्स योर एबिलिटी टू लर्न एंड अंडरस्टैंड थिंग्स अराउंड यू। Yes, वरना गर्मी है, धूप है, ये सब चीजें हैं यार, हमने ये सब मतलब, लेकिन उस मोमेंट्स को चेरिश करना हो ना, देयर इज अ लॉट टू बी डन। सो एज एलुमनी आई एम वेरी प्राउड, आई एम वेरी हैप्पी, एंड यू कैन, यू नो, इफ यू आस्क मोर क्वेश्चंस आई कैन आंसर मोर, बट दैट्स द पावर। सो स्टे कनेक्टेड विद पीपल एंड बी हम्बल, बी ग्राउंडेड। यस जेन्या, नेक्स्ट क्वेश्चन। That's it for the questions. Thank you so much for this motivation you gave us today. Well, now I would like to ask Abhinav sir. Sir, please, would you like to say something? Good afternoon, everyone. I hope that everybody enjoyed and learned something new from this interactive session by Dr. Anshul Dhingra. Today, I'm feeling very proud that Anshul is one of my students, and he passed out, I think, in 2007 or 7? Six. Anshul passed out from this place in 2006. And I don't think that I have lost contact with him in these 14 years, from the last 14 years. And we have been in touch. And incidentally, we also met 3 years back in Goa. And we spent almost 1.5 days together. So it was a very wonderful experience interacting with Anshul, and I never miss his social media updates also, and regularly in touch with him. And I was very keen that Anshul should somehow come to our place and interact with our students, because he's the one, I still remember, he has also rightly said number of times in his message that he was doing something in his final year, third year, and so on. He had some initiative and was going out for some kind of lectures and all that. And I just memorize those times, and I know that he was not alone. There was, I think, a group of 7 to 10 people with him, and they just on weekends and on free times, they just had some tie knotted with them, and they was dressed in formals, and they went to some places, and I just am not able to recall the name of the organization with which they were connected. But yes, they were the talk of the town of BA, or you can say talk of BMIT, that what they exactly are doing. But I knew, because Anshul has been in touch with me since long, when he was studying here also, he was among some of the students who interacted with me very, very commonly and very frequently. So I just knew that he will be doing something big in the coming days. And I'm very proud to see that things have matured the way it was expected, and Anshul is doing great and making BMITians proud. And the kind of
platform he's providing to youngsters nowadays. And what I read from his profile that he has changed the life of almost 160,000 professionals so far. So it is a great achievement, and I wish you all the best, Anshul. And I want you not to stop here, not to stop with 6 countries as trainers, but there are a number of countries, there are a number of continents. I want that you should not leave even a single continent, a single country from your influence and your way of influencing lives. And I hope the way you interacted with our students, BMITians today, they will definitely have something to take away from this place. And yes, some people definitely said that motivational talks end up in one or two days. They impact lives only for 1 or 2 days. But I think that it is the way we look at things. If we change our vision of looking at things, definitely things will change. And true, we will have impact of these things for a longer duration. And if you keep on having such kind of interactive sessions, definitely they will be changing our life. And these injections are a must have for everybody. And especially for this pandemic era, we need to have people like you motivating everyone. And your mission, I wish you all the best for the mission of making India bounce back the way India should, and making India pride. All the best, Anshul, and very happy to see you here. And Thank you so much. I would wish after this pandemic, we have you live here in our campus, and we'll be very happy to let you meet with our students and everyone. And especially Dr. Manoj is also here. I'd like Dr. Manoj, if he switches on his video and interacts, because he's one of the pillars of our college, and has been one of the favorite faculty members for all the students for all the years. He was the starting batch of faculty who joined this college. Dr. Manoj was there since 1999. Even he is our mentor also. We have learned a lot of things. So Dr. Manoj, can you switch on your video? And okay, Dr. Manoj, video is not on. So Anshul, I'll let you meet with him sometime later. All the best from my side for now. Thank you. Thank you so much. Anshul, just to keep you updated, if you remember, Divya Madam, she was also listening and seeing you live on Facebook. I saw her, she was live on Facebook. And I posted your the link of the talk to Professor Verma as well. Wow. So thank you, sir. Happy to, you know, learn that you are coming live for BMIT students. And thank you. I think Kabir covered everything. It was really great listening to you. Wonderful. Thank you so much, sir. Thank you. Hope to see you soon. Thank you so much. I again say it's a privilege. And all the students, yes, not only as a speaker or as a trainer, as a BMITN, I'm always there. If you have any doubts, any questions still unanswered and or left, search me. I'm easily available on social media. You can search me, post your questions, and I will try to respond as soon as possible, and always there for you. So there is a brother who is always there for you. Always just ask the right questions so that you get the right answers. Thank you so much. Thank you. Thank you so much, sir. Now, it is the time to mark the end of such an inspiring session. Thank you so much, everyone, for being such a great and supportive audience to us. See you all in the next session. Thank you so much for joining us today. Thank you. Thank you.